وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. دیکھیے ٹائم بہت کم ہے, چند لمحے بس بات کروں گا میں تاکہ دوسروں کو بھی موقع ملے بولنے کا. قرآن کریم کی یہ آئے واقعی ہدایات جو بہت مشہور ہے, آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں, جس میں اللہ ہمیں پیغام دے رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی بٹی ہوئی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور آپس میں تفرقہ بازی نہ کرو, فرقہ بندی نہ کرو. تو یہاں پر ایک جملہ جلدی سے سمیٹ کے کہہ دوں کہ تفرقہ بازی کا شکار ہونے والوں سے کہیں زیادہ خطرناک وہ ہیں جو عالم اسلام میں تفرقے پھیلا گئے. ٹھیک ہے, تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کس نے کیا کیا اور کس کا کیا کردار تھا, کہ اس سے ہمیں کیا بحث ہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارا عمل مطابق قرآن اور مطابق سیرت محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہے. بھائی میں نے تبرک کا نہایت پڑھ دی ہے, ہمیں حکم ہے متحد رہنے کا. اب یہاں علامہ اقبال یاد آ گئے مجھے, کیا پیاری بات کہہ گئے ہیں وہ, متحد ہو تو بدل ڈالو نظام عالم, منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. علامہ اقبال صاحب کہہ گئے. لہذا عزیزو, یہ جو آج فلسطین میں, بیت المقدس میں, مسجد اقصی میں جو کچھ مظالم ہو رہے ہیں, اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم کلمہ گو ہوتے ہوئے اور مسلمان ہوتے ہوئے تماشائی بنے ہوئے ہیں اور جزیات میں الجھے ہوئے ہیں. کلیات پر نظر نہیں ہے, جزیات میں الجھے ہوئے ہیں. ابھی آپ کے سامنے امام خمینی کے کچھ اقوال دہرائے گئے, مجھے بھی ایک بات یاد آ گئی. امام خمینی نے فرمایا تھا کہ تم تو ہاتھ باندھنے اور ہاتھ کھولنے میں لگے ہوئے ہو اور دشمن تمہارے ہاتھ کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں. تو حضور, دشمن کو پہچاننے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ, یہ مصلحت آمیز خاموشی بھی نقصان دیتی ہے. لہذا صدائے احتجاج بلند کرنا تو ہمارا شیوا ہے. 1400 سال سے ہماری یہ تاریخ ہے کہ ہم یہ مجلسوں کی شکل میں, جلوسوں کی شکل میں, عزاداری کی شکل میں ظلم کے خلاف صدائے احتجاج ہی تو بلند کرتے ہیں. لہذا اب یہ دیکھیے, ذرا سے ایک منٹ لے لوں آپ کا. کسی مسئلے میں ہم لوگ کہیں گئے ہوئے تھے, ایک مولانا صاحب تھے اور انہوں نے ایسی بات کہی, وہی ذہنیت جو بنی ہوئی ہے کہ لے ایران جو ہے وہاں کے اوپر یہ کر رہا, سیریا میں ایسا کر رہا ہے اس لیے کہ وہاں سنی ہے, اپنا ہے, ٹھیکہ ہے. میں نے کہا آپ کو غلط فہمی ہو گئی. آپ یہ بتائیے کہ اگر ایران سنیوں سے دشمنی رکھتا ہے تو فلسطین میں کون لوگ بستے ہیں؟ جب فلسطین پر اسرائیل ظلم کرتا ہے تو سوائے ایران کے کوئی اور ملک ہے جو صدا احتجاج بلند کرے؟ لہذا ضرورت ہے کہ حقیقتوں کو سمجھنے کی کوشش کی جائے. آج جو اور آپ کو معلوم ہے, کلپیں بھی دیکھتے ہیں آپ, نیوز بھی سنتے ہیں, اور تھوڑا سا یہ جو وقت برباد کرتے ہیں موبائل میں, سیریل دیکھ رہے ہیں, پکچر دیکھ رہے ہیں, سنیما دیکھ رہے ہیں, مذاقہ خیز باتیں دیکھ رہے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ نیوز سنیں, خبریں سنیں اور اسی موبائل سے تھوڑا دین بھی سیکھنے کی کوشش کریں. بات لمبی نہ ہو جائے تو میں عرض کروں گا کہ ہمارا درہ امتیاز ہے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا, اس لیے کہ ہمیں بزرگوں سے یہ تعلیم ملی ہے کہ ظلم پہ خاموش رہنا بھی ظلم ہے. لہذا یہ خاموشی توڑ تو دیجئے, ظلم پہ خاموش رہنا ظلم ہے. جس کے اختیار میں, جس کے امکان میں, جتنا بھی ممکن ہو اسے چاہیے صدائے احتجاج بلند کرے. اور یہ تحریک جو ہے, خداوند عالم درجات بلند فرمائے, امام خمینی علیہ رحمہ کی, جنہوں نے یہ یوم قدس کا پروگرام رکھا ہے, ماہ سیام کا آخری جمعہ. کچھ لوگوں کو غلط فہمی نہ ہو کہ آخری جمعہ تو آنے والا ہے, ایسا نہیں ہے.
हो सकता है आखिरी जुमे को सऊदी अरेबिया में ईद हो जाए, चूंकि एक दिन का फर्क चल रहा है, इसलिए आज के दिन ये प्रोग्राम रखा गया है। तो जितना जिसके बस में हो उसे चाहिए कि सदाए एहतजाज बुलंद करे और अपनी आवाज सलीके से मुस्बत तरीके से अपनी हुकूमत तक पहुंचाए कि जो कुछ फिलिस्तीन में हो रहा है, जो कुछ जो है वो बैतुल मुकद्दस में मस्जिद अक्सा में हो रहा है, उससे हमारा दिल दुख रहा है। और मैं आखिर में आपको बता दूं कि हमारा ये तुर इम्तियाज है, हम जिस मजहब जिस दीन जिस इस्लाम के मानने वाले हैं उसने हमें तालीम क्या दी है, उसने हमें तालीम दी है कि किसी से हक के हयात छीनने का तुम्हें हक नहीं है। आप सोचें, किसी से हक के हयात छीनने का तुम्हें हक नहीं है। अरे इस्लाम का उसूल ये है कि हम अपनी मर्जी से किसी भी बात पर खुदकुशी कर लें ये जायज नहीं है। हम अपनी जान बिना वजह खाम अखा दे दें दौलत पे, सरवत पे, इक्तदार पे, तख्तो ताज पे, तो फिर यह शहादत नहीं, यह हलाकत होगी। अब यहीं से आप अंदाजा लगाएं कि जो इस्लाम जो मजहब किसी तवज्जो खुद अपनी जान देने का की इजाजत नहीं देता, जो इस्लाम हमें खुद अपनी जान देने का इजाजत की इजाजत नहीं देता है, वो इस्लाम क्या दूसरों की जान लेने की इजाजत दे सकता है? तो लिहाजा ना हम अपनी जान बिना वजह दे सकते हैं न किसी की जान ले सकते हैं। दूसरी बात ये कि ये यहूदी वो हैं जो मूसा जनाब मूसा को आखिरी नबी मानते हैं, ईसाई वो हैं जनाब ईसा को जो कि आखिरी नबी मानते हैं। लेकिन ये बताइए, क्या कभी हमारी तरफ से इस्लाम के मानने वालों की तरफ से किसी नबी की शान में कोई जसारत हुई, कोई गुस्ताखी हुई आज तक? अरे हमारे कुरान में भी जनाब मूसा का भी जिक्र है, ईसा का भी जिक्र है। अभी तिलावत कुरान मजीद में आपने सुना, माशाल्लाह कारी कुरान ने बड़ी मुनासिबत से सूरह बनी इसराइल की तिलावत की जिसमें बनी इसराइल का भी जिक्र है और मस्जिद अक्सा का भी जिक्र है, ये सब कुछ आपने सुना। तो हम लोग को ईसाइयों के आखिरी नबी जो हम मानते हैं जनाब ईसा को हम भी अपना नबी मानते हैं, क्योंकि 1,24,000 अंबिया पर ईमान लाना हमारा फर्ज है। जनाब मूसा को भी हम मानते हैं, ईसा भी एहतराम करते हैं, मूसा भी एहतराम करते हैं। तो आखिर वजह क्या है कि जब भी तौहीन होती है हमारे नबी की होती है, पैगंबर इस्लाम की होती है, तो सवाल ये है कि देखिए किसी के धर्म स्थल पर हमला करना, कई मंदिर हो, गिरजाघर हो, मस्जिद हो, किसी को क्या हक है कि जिसकी आस्थाएं वहां से जुड़ी हुई हैं उसकी दिलादारी करे और वहां जाके हमला करे? मैं आपको इस्लामी उसूल बता रहा हूँ कि जुल्म बहरहाल जुल्म है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि जुल्म पर चुप रहना भी जुल्म है। तो आप जिस मजहब के मानने वाले उसका उसूल सुनिए। हमारी दुनिया दुनिया एहतजाज है, 1400 बरस की हमारी तारीख है कि हम जुल्म के खिलाफ हमेशा सदा एहतजाज बुलंद करते रहे। अब दुनिया कान खोल के सुन ले कि अगर किसी मोमिन पर जुल्म होगा तब भी हम सदा एहतजाज बुलंद करेंगे, इसलिए कि हमारा उसका ईमानी रिश्ता है। अगर किसी मुसलमान पर जुल्म होगा तब भी हम सदा एहतजाज बुलंद करेंगे, इसलिए कि हमारा और उसका इस्लामी रिश्ता है। और अगर किसी हिंदू पर, सिख पर, ईसाई पर जुल्म होगा तब भी हम सदा एहतजाज बुलंद करेंगे, इसलिए कि हमारा उसका जो है इंसानी रिश्ता है और हमारा मजहब इंसानियत का मजहब है। तो अजीजाने गिरामी, हम लोग दुखी हैं। आप देखें ऐसा ऐसा जुल्म, छोटे छोटे बच्चों को पकड़ के कत्ल कर रहे, बेशर्म बेगैरत बेहया से खुदा इनसे इंतकाम ले और या तो इनकी हिदायत कर दे या इनको नीस तो नाबूद कर दे। मैंने आंखों से वो क्लिप देखी है जहां एक जवान को कुर्सी पर बिठा के हाथ पांव से बांध के उसके रान पे उसके जानों पर ड्रिल मशीन चला रहे हैं और फिर उसके जख्म में सिगरेट पी पी के उसमें सिगरेट बुझा रहे हैं। जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच चुका है। लिहाजा उसकी रोशनी में, चूंकि मेरा रिश्ता नसर से भी नजम से है, लेकिन मैं बहुत बड़ा कलाम वलाम नहीं, सिर्फ दो कते जो गाड़ी में बैठे बैठे अभी आ रहा था तो मैंने लिख लिया है, मुलाकात फरमा ले, उसी पर बात तमाम करता हूं। समझना इस हकीकत को नहीं हर एक के बस में, समझना इस हकीकत को नहीं हर एक के बस में, खुदा की कौन सी ताकत है पिन्हा 110 में।
खुदा के अरे मौला अली का आदत 110 समझना इस हकीकत को नहीं हर एक के बस में खुदा की कौन सी ताकत है पिन्हा 110 में अगर आ जाए फर्जंदे अली गैबत के पर्दे से नमाज बाजमात रोज हो बैतुल मुकद्दस में बस दूसरे दहर में मुलाजा कीजिएगा शुरुआत कर दीजिए मस्जिद अक्सा में ये खून बहेगा कब तक मस्जिद अक्सा में ये खून बहेगा कब तक बन फिलिस्तीन के लोगों पर गिरेगा कब तक अदलो इंसाफ का हाकिम है अब आने वाला अदलो इंसाफ का हाकिम है हम आने वाला जुल्म बातिल के अब इस्लाम सहेगा कब तक अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नायब सदर हैं और उसके अलावा आइए मोहम्मद जवाद हुसैनी साहब जो नायब सफीर हैं इस्लामी जमहूरी ईरान के वो भी तशरीफ ला चुके और जनाब इज्जत माँ मोहम्मद सलीम इंजीनियर साहब भी स्टेज पर तशरीफ फरमाए हैं तशरीफ ला चुके हैं और जनाब इलियास आजमी साहब अदीब साहब ने तशरीफ फरमाए और इलियास आजमी साहब जो इंतहाई इंकलाबी शख्सियत हैं वो भी यहाँ तशरीफ फरमाए आइए हजरत मैं आपके सामने अर्ज करूँगा खूबसूरत बातें कहीं मैं भी वक्त नहीं लेना चाहता हूँ क्योंकि आपके चेहरे से इसराइलियों और यहूदियों और उन मक्कारों के खिलाफ जो गुस्सा है वो हुवैदा है वो नजर आ रहा है लेकिन मौलाना शमशाद साहब ने एक लफ्ज जो इस्तेमाल किया मैं बस उसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूं दुश्मन शनासी यौमुल खुद का सबसे बड़ा नाम है जिस दिन हमारे यहाँ दुश्मन शनासी पैदा हो गई उस दिन हम बैतुल मुकद्दस को भी आजाद करा लेंगे और मजलूमों को उनका हक भी दिलवाते रहेंगे लेकिन शर्त यह है कि पूरी दुनिया के मुसलमानों में दुश्मन शनासी पैदा हो जाए कुरान मजीद में भी 10 से ज्यादा सूरे ऐसे हैं जिसकी शुरुआत उस रब्बे अकबर ने उस अबदी और अजली सरमदी और समदी जात ने दुश्मन शनासी से की है अब जाके आप देखते रहिएगा गौर करते रहिएगा लेकिन ये दुश्मन शनासी जो यौमुल कुद्स का अहम तरीन वजीफा है हमें सबको दुश्मनों के बारे में समझना चाहिए पहचानना चाहिए और अगर यौमुल कुद्स को और गहराई में जाके समझना है तो अल्लामा इकबाल से समझिए अल्लामा इकबाल और इमाम राहील आयतुल्लाह खुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह ये दो शख्सियतें ऐसी हैं जिन्होंने फिलिस्तीन के सिलसिले में सबसे ज्यादा दर्द का इजहार किया है आप अल्लामा इकबाल की 1936 की मोची दरवाजे की उस कॉन्फ्रेंस में जाइए जहां उन्होंने अरबों की गैरत को जगाने के लिए आवाज दी थी और उन्होंने कहा था कि सुनो ये हुक्मरान नहीं जागेंगे अरबों तुम्हें जागना पड़ेगा और उन्होंने इशारा किया था कि अगर तुम्हें पूरी दुनिया में इस्लाम को और मुसलमानों के विकार को उसी तरह से बहाल करना है तो फिर याद रखो तुम अरबों की तरफ मत देखो बल्कि अल्लामा इकबाल ने एक शेर कहा था कि तेहरान हो अगर आलम मशरिक का जनेवा शायद कुर्रे अर्ज की तकदीर बदल जाए अगर तुम्हें कुर्रे अर्ज की तकदीर बदलना है तो ईरान की तरफ देखना होगा वो उन्होंने पेशीन गोई की थी एक ख्वाब देखा था और उसकी तादीर आयतुल्ला खुमैनी ने यौमुल कुद्स का ऐलान करके की आज दुनिया के 70 से ज्यादा ममालिक में यौमुल कुद्स के हवाले से मजलूमों के हक में सताए एहतजाज बुलंद हो रही है दुश्मन लरज रहा है दुश्मन हिल रहा है हमें भी अपने वजीफों को समझना चाहिए और अपने वजीफे को पहचानना चाहिए आइए शायरे इंकलाब का एक बंद पढ़ के मैं इस बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ सिलसिले को आगे बढ़ाना चाहता हूँ ऐ कौम फिर वही है तबाही का जमाना ऐ कौम फिर वही है तबाही का जमाना इस्लाम फिर है तीरे हवादिस का निशाना अभी आपने देखा बैतुल मुकद्दस में और मस्जिद अक्सा में किस तरह से जुल्म ढाए गए किस तरह से नमाजियों के ऊपर गोलियां चलाई गई किस तरह से वहां की दीवारों को खून से रंगीन कर दिया गया ये हैकले सुलेमानी को बनाने की तरफ जो यहूदी आगे बढ़ रहे हैं और तीसरा टेंपल बनाना चाहते हैं और वो पत्थर जो वहां रखा हुआ है बर्तानिया की पार्लियामेंट के चर्च में उसको लाके उस दीवार के करीब आवेदा कर देना चाहते हैं और ये कहना चाहते हैं कि मुसलमानों तुम्हारा इस पर हक नहीं है बल्कि हमारा हक है हमें पूरी दुनिया के मुसलमानों को बेदारी का सबूत देते हुए उनके खिलाफ सदाए एहतजाज भी बुलंद करना है और दुनिया को ये भी बताना है ए सालेमो चादरो यारो मक्कारो गद्दारो दसीसाकारो फिलिस्तीन तुम्हारा नहीं है बल्कि फिलिस्तीन फिलिस्तीनियों का है फिलिस्तीन मजलूमों का है ऐ कौम फिर वही है तबाही का जमाना इस्लाम फिर है तीरे हवादिस का निशाना
क्यों चुप है उसी शान से फिर ठेर तराना, तारीख में रह जाएगा मर्दों का फसाना, मिटते हुए इस्लाम का फिर नाम चली हो, लाजिम है कि हर शख्स हुसैन इब्ने अली हो, लाजिम है कि हर शख्स हुसैन इब्ने अली हो। अमेरिका और इसराइल, नारा हैदरी। आइए, तकरीबन तीन दहाइयों से एक ऐसी शख्सियत जो हर मौके पर जुल्म के खिलाफ सदा एहतजाज बुलंद करती रही है, चाहे वो चैनल्स के जरिए हो या जलसों के जरिए हो या कॉन्फ्रेंसिस के जरिए हो या अपने मकालों के जरिए हो, जनाब डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब, जिनको मैं तकरीबन 25 से 30 साल से जानता हूं, वो हमेशा इस कोशिश में लगे रहे कि किस तरह से मुसलमानों में बेदारी की मुहिम चलाई जाए और तहरीक बेदारी को आगे बढ़ाया जाए। वो यहाँ तशरीफ फरमाए, मुस्लिम सदर हैं, मुस्लिम पॉलिटिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के। आइए हजरात, आप सब की तरफ से हम गुजारिश गुजार हैं कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। आप बावाज़े बुलंद सरावाज़ से जनाब तस्लीम मेहरान रहमानी साहब का इस्तकबाल फरमाएं। स्टेज पर तशरीफ फरमा तमाम अहम शख्सियात, जनाब इलियास आज़मी साहब, साबिक मेंबर पार्लियामेंट, अदीब साहब, साबिक मेंबर पार्लियामेंट, मौलान मोहसिन तकवी साहब, डॉक्टर सभी इंजीनियर साहब, उलमाए इकराम और सामने तशरीफ़ फरमा तमाम ही मुहिब्बान फ़लस्तीन व मोमिनीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे एक शेर याद आ रहा है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, और खून फिर खून है, टपकेगा तो चल जाएगा। आज जब मैं आपसे गुफ्तगू के लिए खड़ा हुआ हूं तो मेरी नजरों में रमजान मुबारक के पिछले 20 दिन के अखबारात और खबरें हैं जिसमें फलस्तीनियों का मस्जिद अक्सा में जमा हुआ खून मौजूद है। हर रमजान, वैसे तो पूरे साल वहां पर कत्ल गारतगरी का सिलसिला रहता है, लेकिन खुसूसन हर रमजान में गारतगरी के सिलसिला इतना बढ़ता है कि सैकड़ों फिलिस्तीनियों को मस्जिद अक्सा के अंदर इजरायली फौजें दाखिल होकर जबरदस्ती कत्ल करती हैं और सैकड़ों को गिरफ्तार कर जाती हैं, और बच्चों की और बूढ़ों की और औरतों की कोई। आज हम यहां इकट्ठा हुए हैं, हम पिछले 44 साल से हर जुमातुल विदा को इकट्ठा होते हैं। यह सिर्फ एहतजाज नहीं है बल्कि यकजहती भी है, इजहार यकजहती है उन फलस्तीनियों के साथ, उन फलस्तीनी मुजाहिदीन के साथ जो पिछले 75 साल से आलम इस्लाम का फर्ज किफाया करा मस्जिद अक्सा फलस्तीनियों के लिए नहीं है, सिर्फ मस्जिद अक्सा की एक दीनी हैसियत है। मस्जिद अक्सा आलम इस्लाम का क़िबला अव्वल है। मस्जिद अक्सा वो मकाम है जहां से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज के सफर का आगाज करवाया गया। ये वो मस्जिद है जिसका जिक्र कुरान हकीम ने बार बार किया। तो क्या ये सिर्फ फलस्तीनियों की जिम्मेदारी है कि वो अपने खून का नजराना उसके तहफ्फुज़ के लिए पेश करते रहे और आलम इस्लाम से एक एहतजाज करके खामोश रहे? जनाबे मौलवी, लोग कहते हैं कि ये अर्ज फलस्तीन का रसला है,
ये उस खिताए अर्ज का मसला है। लोग कहते हैं कि इंसानियत का मसला है, लोग कहते हैं कि टू स्टेट का मसला है। मैं कहता हूं कि ये इस्लाम का मसला है, ये दीन इस्लाम का मसला है, ये मुसलमानों की और इस्लाम की हुर्मत और उनके विकास का मसला है, ये हुर्रियत का मसला है, ये अल्लाह के निजाम के कायम का मसला है। आज जब आप यहां तशरीफ फरमा है, आप लोग खुश नसीब हैं क्योंकि आप आज शरीक हैं दुनिया भर के उन करोड़ करोड़ मुसलमानों के साथ जो आज जुमे की नमाज के बाद फलस्तीनियों के लिए इजहार यकजहती करने के लिए सड़कों पर आए हैं, या आपकी तरह किसी अवाम में बैठकर फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती करें। और ये सिर्फ इसलिए मुमकिन हो सका कि इस 20वीं सदी के सबसे बड़े मुजद्दिद और सबसे बड़े इंकलाबी और वो शख्सियत जिसने अपने अमल के जरिए यह साबित किया कि इस्लाम बहैसियत निजाम ऑब्सोलीट नहीं हुआ, आज इस सदी में भी इस्लाम एक निजाम की हैसियत से उतना ही मुकम्मल है और उतना ही नाफिजुल अमल है जितना आज से 1400 साल पहले था। उस रहबर इंकलाब इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने जब फलस्तीन को दुनिया बुलाए जा रही थी, जब फलस्तीन महज एक रियासत का मसला बन के रह गया था, जब मस्जिद अक्सा को आलम इस्लाम और सारी दुनिया भूल गई थी, उस वक्त उस रहबर इंकलाब ने कहा कि नहीं, फलस्तीन दुनिया भर के मसाइल की असल उसकी जड़ है, जब तक मसला फलस्तीन हल नहीं होता दुनिया का कोई मसला हल नहीं हो पाएगा। और इसलिए रमजान के आखिरी जुमे को यौम कुछ करार देकर एक बार फिर दुनिया के मसाइल के कल्ब पे कुछ को लाके रख दिया। ये काम सिर्फ अगर किया तो ईरान में ईरान से खड़े उस रहबर इंकलाब पे किया जिसे आज हमको खराज अकीदत और खराज तहसीब पेश करना चाहिए। अब मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं, अभी यहां जिक्र हुआ, क्या 15 मई 1948 जब वजूद इज़राइल को नाजायज एक रियासत को जायज करके यूनाइटेड नेशंस ने तस्लीम किया, क्या वो अचानक हो गया? क्या वो पहला दिन था कि जब इज़राइली रियासत के कयाम को दुनिया तस्लीम करने के लिए इकट्ठा हुई थी? नहीं। तहरीकें कैसे चलती हैं और किस तरीके से नतायज हासिल कर लेती हैं उसका एक नमूना है, आपको पढ़ना चाहिए। जुल्म जबर और इस्तबदाद की तारीख कैसे रकम की जाती है, कैसे वो अपने नतायज तक पहुंचती है, वो एक दिन का काम नहीं होता। और इसी तरीके से उस जुल्म और जबर से लड़ने और उसको मिटाने का काम एक दिन में खड़े होकर नहीं होता। हम इजारे यकजहती जरूर करते हैं, हम एहतजाज जरूर करते हैं, लेकिन अमलन हम कुछ कर नहीं पाए। आज के दिन हमें इसका भी एहसास होना चाहिए। 1890 से कयाम इज़राइल की तहरीक शुरू होती है, जब लॉर्ड हर्जल ये कहता है कि एक यहूदी रियासत का कयाम इस दुनिया के नक्शे पर होना चाहिए और उसके लिए सबसे मुनासिब जगह फलस्तीन है। और उसके बाद पहल हम 1890 के बाद की पूरी तारीख आपके जहनों में होनी चाहिए कि उसी की बुनियाद पर तुर्की के खिलाफ बलकान की जंग लड़ी गई, उसी के खिलाफ उसी तनाजुर में पहली जंग अजीम लड़ी गई, उसी तनाजुर में दूसरी जंग अजीम लड़ी गई। और आप देखते जाइए 1917 में बेलफोर डिक्लेरेशन, उसके बाद में 1948 में दूसरी जंग अजीम के खात्मे के बाद इसराइल का कयाम, ये पूरा बनकर पूरा का पूरा एक प्रोसेस है ही। और इसके बाद 1948 से लेकर आज तक तमाम दुनिया इस बात पर मुत्तफिक है कि इज़राइल एक गासिब स्टेट है
दुनिया इस बात पर मुत्तफिक है, यानी अक्सरियत इस पर मुत्तफिक है कि इसराइल एक नाजायज रियासत है। दुनिया इस बात पर मुत्तफिक है कि इसराइल एक जालिम स्टेट है। दुनिया इस बात पर यूनाइटेड नेशन 80 से ज्यादा रेजोल्यूशन पास करके कह चुका है कि इसराइल जंगी जराइम का इर्तकाब करता रहा है, कि इसके बावजूद, इस इत्तफाक राय के बावजूद क्या वजह है कि 2007 से लेकर आज 2023 तक गजा के लोगों का नाजायज मुहासरा जारी है और दुनिया के किसी मुल्क में यह जुरत नहीं है कि वो इसराइल को रोक सके कि 20 लाख फलस्तीनियों को जो एक ओपन जेल में रहने पे मजबूर है, जिनके पास न खाना है, न गजा है, न दवा है, न कारोबार है, न तालीम है, जो हाथ में पत्थर लेके टैंकों, बम और मिसाइलों का मुकाबला करते हैं, उनको आजाद किया जाए और उनको इंसानी तौर पर जीने का हक दिया जाए, ये कहकर इसराइल को मजबूर करने से आजिज है सारी दुनिया, जो इस बात पर मुत्तफिक है कि इसराइल एक नाजायज रियासत। तो क्या वाकई इसराइल इतना ताकतवर है? 75 लाख यहूदियों का मस्कर जो नाजायज तौर पर बना है, क्या वो इतना ताकतवर है कि अमरीका जैसी कुव्वत है जो अपने आप को हुकूक इंसानी का दुनिया का सबसे बड़ा अलमदार कहती है, रूस और चीन जैसी हुकूमतें जो दुनिया में आज पहली एक सुपर पावर बनने जा रही है, हमारे मुल्क जैसी हुकूमतें दुनिया के 200 छोटे बड़े ममालिक मिलके इसराइल के खिलाफ वोट तो करते हैं यूनाइटेड नेशंस में, लेकिन मुहासरा खत्म नहीं कर पाता। हर 100 कदम 150 कदम के फासले पर एक इसराइली चौकी मौजूद है, पुलिस पोस्ट मौजूद है, आर्मी की पोस्ट मौजूद है, जो जीने नहीं दे। 90% फलस्तीनी अरब मुसलमान को बेघर करके रिफ्यूजी बना दिया गया है। आज इसराइल का नक्शा 1945 का उठा के देखिए, पूरा हरा नक्शा दिखाई देगा, और 2023 का नक्शा उठा के देखिए तो हर एक छोटे छोटे 2-4 स्पॉट्स आपको दिखाई देंगे। फलस्तीन खत्म होगा, कहां है वो जो ये कहते थे कि दो स्टेट एक साथ एग्जिस्ट कर सकती है? झूठ बोला गया, धोखा दिया गया आलम इस्लाम को यह कहकर के दो रियासतें एक साथ एग्जिस्ट कर सकती है। कहां है फलस्तीन की स्टेट? आज दुनिया को जवाब देना चाहिए कि इजरायली स्टेट दुनिया के नक्शे में मौजूद है, फलस्तीन कहां है? दो स्टेट एग्जिस्ट नहीं करती, स्टेट स्टेट होती है, चाहे इसराइल की स्टेट हो चाहे फलस्तीन की स्टेट हो। इसराइल अब दुनिया के नक्शे पर इसराइल देख सकते हैं, फलस्तीन नहीं देख सकते। आज आपको फलस्तीन अगर जाना हो तो आपको वीजा इसराइल से लेना पड़ता है, आपको फलस्तीन से एम्बेसी वीजा देने की बजाय नहीं है, फिर कहां है दो स्टेट? 1951 में खुद हमारे मुल्क ने भी कहा था कि दो स्टेट की थ्योरी के जरिए हम इस मसले का हल कर सकते हैं। आज 75 साल वो दो स्टेट मौजूद नहीं है। इसका सीधा मतलब यह है कि दुनिया, लोग कहते हैं और मुझे कभी से इत्तफाक नहीं रहा, और हालात बता रहे हैं कि मैं अपनी जगह सही हूं, और आने वाला वक्त बता देगा कि मैं अपनी जगह सही हूं। फलस्तीन का मसला सिर्फ सियासी मसला नहीं है, सिर्फ इंसानी मसला नहीं है, फलस्तीन का मसला दीनी मसला भी है, फलस्तीन का मसला मजहबी मसला है, फलस्तीन का मसला यहूदियत, नसरानियत और इस्लाम के दरमियान एक बड़ा मसला है, जिसे जब तक हम इस नुकता नजर से नहीं देखेंगे तब तक हम इसका हल नहीं। ये कहना बहुत आसान है कि 180 करोड़ मुसलमान एक बाल्टी पानी, एक डोगा पानी, बाल्टी पानी अगर इसराइल पर डाले तो इसराइल का वजूद बह जाएगा। ये कहना आसान है, लेकिन क्या डाला जा सकता है? क्या डाला किसी ने? आज अरब भी उनके साथ खड़े नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में जब एक दीन का मतलब, आज ग्रेटर इसराइल का कॉन्सेप्ट मौजूद है। क्या है ग्रेटर इसराइल? ग्रेटर इसराइल तेल अवीव से शुरू होके उसकी हुदूद मदीना तक आती है। क्यों आती है मदीना तक? इसलिए आती है मदीना तक कि यही वो मदीना था जहां से, जहां पर सूरह 3 के नाजिल हो जाने के बाद यहूदियों को बाहर निकाला गया था, और वो आज
1400 साल बाद भी उस वादे को भूले नहीं हैं और वापस अपनी जगह मदीना पर कब्जा करके बनू कुरैज़ा की तरह वहां जीना चाहते हैं। आप कहते हैं यहूदी स्टेट नहीं है? आप कैसे का उनका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ के देखिए, यूनाइटेड नेशंस का जो रेजोल्यूशन है 1948 का पढ़ के देखिए, लॉर्ड हर्जिल ने तो लिखा ही है किताब का नाम ही यहूदी स्टेट है। तमाम रेजोल्यूशन में यहूदी स्टेट की बात की गई है, पार्लियामेंट में उनके यहूदी स्टेट की बात की गई है, अमरीका के कई प्रेसिडेंट्स ने उसको यहूदी स्टेट कहा है, मैं रेफरेंसेस उठा के कोट कर सकता हूं। तो अगर यहूदी स्टेट है और मुसलमानों को वहां से बेदखल कर रही है और मस्जिद अक्सा पर कब्जा करके उसको मुस्तार करके वहां हेकल सुलेमानी ताबीर करना चाहती है, आप किस बुनियाद पर कह सकते हैं कि मजहबी मसला नहीं है, ये दीनी मसला नहीं है? 100% दीनी मसला है और आज दुनिया उस बुनियाद पर मुत्तहिद हुई है। अपने आप को देखिए, मुल्क में मौजूद अपने हालात को देखिए, आज दुनिया इस्लाम और गैर इस्लाम के खेमों में बटी हुई है और यह वीर वजह है कि आज फलस्तीन के 20 लाख मुसलमानों को कैद में रखा गया और दुनिया खामोश है, वो मुहासला खत्म नहीं करवा पाई इसलिए कि वो मुसलमान है। आज इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है, क्या ये इस्लाम और गैर इस्लाम के दरमियान की खुली आंखों से देखे, क्या सारी दुनिया में जो कुछ हुआ पिछली 2 सदियों में, क्या वो इस्लाम और मुसलमानों को इस्लामोफोबिया क्या है? सिर्फ इस्लामोफोबिया ही क्यों है दुनिया में? तो आप इस्लाम से अगर खौफ ज्यादा है, इसलिए कि इस्लाम जब एक बार आता है, अपने उसूल, अपने जाब्ते, अपने निजाम, अपने उसूल इंसाफ के साथ जब नाफिज होता है और मदीना में जब पहली इस्लामी रियासत का कायम करता है अपने कयाम के 13 साल के अंदर, तो 1300 साल वो पूरी दुनिया में हुक्मरानी करता है और सारी दुनिया के अवाम मजबूर होते हैं कि उसको बुलाए और कहें कि हमारी हुक्मरानी करो। और जो हासिल है, जो ट्रेटर है, जो बेईमान है, जो जालिम है, जो दुनिया के रिसोर्सेज को अपनी मुट्ठी में बंद करके रखना चाहते हैं, वो जानते हैं कि अगर इस्लाम मरकज में रहा तो उनका जुल्म कभी जलने नहीं देगा। ये वजह है कि पिछले के तुर्की की खिलाफत का खात्मा किया गया और तब से लेकर आज तक फलस्तीन को बुनियाद में रखकर इस्लाम को बदनाम करके उसको पीछे हटाया जा रहा है। तो ये मसला आपको इस हैसियत से देख, मैं आज अपनी गुफ्तगू को खत्म करते वक्त ये कहना चाहता हूं कि एहतजाज बहुत अच्छे हैं, होने चाहिए, इधर यकजहती हक करते रहेंगे, लेकिन अब एक वक्त आ गया है कि आप इकदाम के लिए भी तैयार हो। जब तक इकदाम नहीं होगा तब तक बचने का हल नहीं होगा। और इकदाम का मतलब आज के जमाने में सिर्फ जंग नहीं होता, इकदाम के और भी कई तरीके हैं। मैंने गुज़िश्ता दिनों यहां अपनी गुफ्तगू में यह अर्ज किया था और मैं फिर आप हजरात के सामने भी अर्ज करता हूं और बार बार कहूंगा, पूरी दुनिया के सामने कहूंगा और कोशिश करूंगा कि उस पर अमल हो सके। पहली बात, आप उमरा के लिए जाते हैं, आप जियारतों के लिए जाते हैं, आप करबला जाते हैं, आप इराक जाते हैं, आप ईरान जाते हैं, आप सऊदी अरब जाते हैं, आपको अपने टूर पैकेज में फलस्तीन को शामिल करना चाहिए। आपको फलस्तीन भी मस्जिद अक्सा की जियारत के लिए भी वैसे ही जाना चाहिए जैसे आप उमरा के लिए जाते हैं या जैसे आप दीगर रियासतों के लिए, क्योंकि मस्जिद की हिफाजत उसी वक्त मुमकिन है जब मस्जिद के मुसल्ली अपने अपने माथे, अपनी जमीने वहां सजदा रेस करने के लिए वहां मौजूद हों, फिजिकल प्रेजेंस। जब 5 लाख मुसलमान दुनिया भर के मुख्तलिफ कौमियतों के मुसलमान मस्जिद अक्सा के अंदर पूरे साल की 5 नमाजों में 5 लाख मुसलमान मौजूद होंगे, ये जमानत होगी कि मस्जिद अक्सा महफूज है। इसलिए मैंने कहा कि सिर्फ फलस्तीनियों की जिम्मेदारी नहीं है मस्जिद अक्सा की हिफाजत, मेरी जिम्मेदारी भी है, आपकी जिम्मेदारी भी है, पूरे आलम इस्लाम की जिम्मेदारी है कि मस्जिद अक्सा की हिफाजत करे। और उसका सबसे आसान तरीका यह है, वीजा लीजिए, परेशानी होगी होने दीजिए, अगर वो वहां अपना खून बहा सकते हैं फलस्तीनी मस्जिद अक्सा की हिफाजत के लिए, तो आपको हफ्ते दो हफ्ते के किसी लाइन में खड़े होना, वीजा लेने की परेशानी या किसी चेक पोस्ट से गुजरने की परेशानी में क्या तकलीफ है?
इतनी कुर्बानी आपको देनी पड़ेगी। अगर आप ये कुर्बानी देने के लिए भी तैयार नहीं है तो मस्जिद अक्सा का नाम लेने का आपको कोई हक नहीं। जितने तमाम यहाँ टूर एंड ट्रेवल एजेंट हैं पूरे मुल्क में, उनकी जिम्मेदारी है कि वो फलस्तीन के पैकेजेस बना के लोगों को बताएं कि फलस्तीन जाने के लिए क्या तरीकाकार होगा और कितने पैसे खर्च होंगे। इस तरीके से आप जब ज्यादा से ज्यादा तादाद में जाएंगे और ज्यारत करेंगे मस्जिद भरी रहेगी, तो खाली फलस्तीनी नहीं, आप सिर्फ एक ज्यारत के जरिए उस जंग का हिस्सा बन जाएंगे जो मस्जिद अक्सा की हिफाजत की जाए। और दूसरी और आखिरी बात कहकर मैं गुफ्तगू को खत्म करूंगा, यहाँ जमात इस्लामी के नायब सदर सलीम साहब भी मौजूद हैं, अख्तरुल वासे साहब बहुत अहम शख्सियत यहाँ तशरीफ रखते हैं, यहाँ मोहसिन तकवी साहब मिजला भी मौजूद है, यहाँ और भी तमाम हिंदुस्तान की तमाम लीडरशिप के लोगों को मुखातिब करते हुए मैं कहना चाहता हूं कि एक फलस्तीन फंड भारत में कायम किया जाना चाहिए ताकि वो लोग जो फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती करते हैं और उनकी कुछ मदद करना चाहते हैं उनके पास एक तरीका और एक मकाम मौजूद हो कि उस तरीके से वो एक बॉडी को अपने डोनेशन देके वहां पर फलस्तीनियों की मदद कर सके जो भूखे हैं, जिनके पास पैसे नहीं है खाना खाने के, जिनके पास तालीम के पैसे नहीं है, जिनके पास दवा के पैसे नहीं है, जो पिछले 15 साल से एक ओपन जेल में रह रहे हैं। उस हमास के लोग, हमास का नाम आया है तो मैं अर्ज कर दूं, मैं गुफ्तगु खत्म कर रहा था लेकिन हमास का जिक्र मेरी जबान पर आ गया। 2006 में इलेक्शन हुआ था गजा में, हमास ने पूरा इलेक्शन जीता और जैसे ही एक डेमोक्रेटिक, आप कहते हैं जमहूरियत, कहते जमहूरियतों से हुकूमतें मुंतखब होनी चाहिए, वोट के जरिए हुकूमतें मुंतखब होनी चाहिए, वोट के जरिए हमास ने हुकूमत हासिल की, लोगों ने वोट किया, पूरा जमहूरी प्रोसेस था, आपने अगले ही साल उस पूरे इलेक्शन को सेटिसाइड कर दिया। कौन हो गए आप? 20 लाख लोगों ने अपने वोट के जरिए हुकूमत को चुना, आपने अगले साल कहा कि हम इस हुकूमत को नहीं बांटते, आप ही के पैरामीटर, आप ही के तरीके से, आप ही के बताए हुए उसूलों के मुताबिक एक इलेक्शन मुनाकद होता है, उस इलेक्शन में एक ग्रुप जीत के आता है, आप कहते हैं हम ग्रुप को नहीं बांटते। आज हमास और हिजबुल्लाह हीरो हैं फिलिस्तीनी मुजाहिमत, और हम उनको रिकॉग्नाइज करते हैं चाहे सारी दुनिया कहे, हालांकि ऑफिशियली ये डिक्लेयर नहीं किया जा सका, तो आज आप उनको टेररिस्ट कहते हैं, उन मुजाहिमतकारों को टेररिस्ट कहते हैं जो तोपों के मुकाबले में पत्थर उठा के अपने हक में खुद इरादियत की जंग लड़ रहे, उनको दहशतगर्द कहा जा रहा है। हम उन्हें मुजाहिद मानते हैं, हम उन्हें मुजाहिमतकार मानते हैं, हम उन्हें मुस्तैद मानते हैं, हम उनकी जंग को जायज मानते हैं और ऐलान करते हैं कि हमास के लोग अपनी अपनी जमीन और तिगलाए अव्वल की बाजियाबी की के हराम दस्ते की हैसियत से मौजूद है। दुनिया चाहती है उन्हें टेररिस्ट कहे तो कहे, लेकिन हम ऐसा नहीं मानते। मेरे अल्फाज के साथ अल्लाह इकबाल के शेर हमारे मुहतरम ने बहुत पढ़े हैं, मैं एक शेर के साथ आपसे इजाजत चाहता हूं कि सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजात का, इताअत का, सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजात का, इताअत का, लिया जाएगा तुझी से काम जमाने की इमामत का। बाबा नई नंदा असला जनाब तस्लीम रहमानी साहब अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे और उन्होंने कहा कि इमाम राहिल ने कह तो दिया कि बाल्टी डालो, बाल्टी डाले कौन, ये आपके नारे वही बाल्टी हैं जो इसराइल के ऊपर पड़ रही हैं, हमास के मिसाइल वही बाल्टियां हैं जो इसराइल के ऊपर पड़ रही हैं, हिजबुल्ला के नारे और हिजबुल्ला की मिसाइलें वही बाल्टियां हैं जो इसराइल के ऊपर पड़ रही हैं। शर्त यह है कि पूरी दुनिया के मुसलमान उसी अंदाज से सदा एहतजाज बुलंद करें। और मैं अपने मोहतरम मुकर्ररीन की खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, वक्त बहुत कम है, हमें 5 बजे खत्म करना है, लिहाजा 5 से 7 मिनट में अपनी बात को मुकम्मल कर लें। अब थोड़ी देर के लिए देखिए मैं बिल्कुल वक्त नहीं लूंगा और मैं आपसे क्या अर्ज करूँ कि अल्लामा इकबाल ने भी मायूसी को फिर बताया था, कहा था हम मायूस नहीं हैं और इसी जमीन से फिर कोई ना कोई पैदा होगा और फिर कबला अव्वल को आज़ाद कराएगा। लेकिन हाँ, एक लम्हे के लिए आप इसको थोड़ा एहतजाजी जलसे में तब्दील कीजिए और अगर मौलाना जनाब तस्लीम मेहरा रहमानी साहब की तकरीर सुनने के बाद आपके जमीर में इंतलाबी कैफियत पैदा हुई है, आपके रगों में खून की रवानी तेज हो गई है, तो आप कलेजा निकाल के नारा लगाइए। मैं नारे लगा रहा हूँ, आप ऐसे सदा एहतजाज बुलंद कीजिए
कि ऐवान जुल्म में बैठे हुए जालिमों के दिल हिलने रहे। अमरीका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। तो छावनी नहीं है जैसे इमाम असर की छावनी कहा जाता है, अमरीका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, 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 अमरीका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। रोजे से जरूर है लेकिन आपको नारे उस अंदाज से लगाना है कि जैसे सफीने जला दिए गए थे और दुश्मनों की सफों में फर्दंदाने तौहीद उतर आए थे। अमरीका मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, अमरीका, अमरीका इस्लाम का दुश्मन, इस्लाम का दुश्मन, ईमान का दुश्मन, कुरान का दुश्मन, कुरान का दुश्मन। बैतुल मुकद्दस आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो। घर के हाथ नहीं उठ रहे हैं, शायद उनके मदरसा पैदा नहीं हुआ है तो होना चाहिए। बैतुल मुकद्दस आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो। इब्लाय अव्वल आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो। अमरीका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। अमरीका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। इसराइल मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। बैतुल मुकद्दस आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो। इब्लाय अव्वल आजाद करो, आजाद करो, आजाद करो। आइए हजरत, इन नारों के साए में मैं एक इंकलाबी शख्सियत, बहुत ही मोहतरम शख्सियत, साबित मेंबर पार्लियामेंट जनाब इलियास आजमी साहब की खिदमत में इल्तिमास गुजार हूँ कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। देखिए, मुझे कन्वीनर साहब का हुक्म है कि 5 से 6 मिनट का वक्त एक मुकर्रर के लिए मुअय्यन किया गया है, हमें वक्त के अंदर अपनी बात को खत्म भी करना है। और मैं ऐसी शख्सियत को आवाज दे रहा हूं जिन्होंने पार्लियामेंट की नशस्तों से लेकर अखबार के सफों तक हमेशा जुल्म के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद की है। आप उनके इस्तकबाल में बावाद बुलंद सलावात उर्शाद फरमाएं। बैठे हुए सब सारे उलमाए किराम और सियासी लीडर, सलामुअलैकुम। मेरी उम्र 89 साल हो गई है, मैं खुद कोई लंबी तकरीर करने की पोजीशन में नहीं हूँ। इसमें मैं 2 बार लोकसभा का मेंबर रहा हूँ लेकिन मैं अपना हासिले जिंदगी उसको नहीं समझता। मैं अपना हासिले जिंदगी उन कामों को समझता हूँ जो मैंने मरहूम काज़ी मिल्लत डॉक्टर जुलफ़ी फरीदी के साथ बिताए जद्दोजहद में। मैं हासिले जिंदगी उसको समझता हूँ कि जिस दिन ईरान में इमाम खुमैनी की तहरीक शुरू हुई, शायद इंडिया में पहला मुसलमान था मैं कि कुंके सनीमा हाल यहाँ से जद्दी के बाद मैंने अपना कलम जलाना शुरू किया। तो लखनऊ के बसार सिको साहब जो लखनऊ में रहते थे, माशाल्लाह मुझसे 5-7-8 साल बड़े हैं, सैयद मोहम्मद जैदी साहब जो दुनिया से चले गए, लखनऊ के रहने वाले बम्बई में रहते थे, ये लोग गवाह हैं कि शायद ही कोई हफ्ता नागा गया हो कि मैंने उसकी हिमायत में मजमून न लिखा हो। मुझको फख्र है अपनी जिंदगी के उन दिनों पर जब ईरान में मुनाफिकीन खल्क रोजाना बम धमाके करते थे और दुनिया मजाक उड़ा रही थी कि इस्लामी इंकलाब है। तो मैंने खालिस सुन्नी नुक्ते नजर से ईरान का इस्लामी इंकलाब हकीकत के आईने में लिखी और मुझे फख्र है। मुझे बम्बई में ईरान के कौंसल उस वक्त जो थे साले इंजादे साहब, उन्होंने बताया कि आपकी तहरीर इमाम को पढ़ाई सुनाई गई। तो इमाम ने हुक्म दिया कि इसका फौरन फारसी में तर्जुमा करके शहीद में छुपवाया जाए। मुझे इसका फख्र है, मुझको इस पर फख्र नहीं है कि
कि मैं दो बार लोकसभा का मेंबर चुना गया हूँ, जहाँ 16% मुसलमान थे, जिसका रिजल्ट सही है। दोस्तों, अल्लामा इकबाल ने कहा था, वक्त नहीं है, करे ये काफिरे हिंदी बिजुरते गुफ्तार, करे ये काफिरे हिंदी बिजुरते गुफ्तार, अगर न हो उम्राए अदब अरब की बेअदबी। ये नुक्ता पहले सिखाया गया किस उम्मत को, वो साल मुस्तफ़ी इफ्तराक भूल हबी, नहीं वजूद हुदूर दो सबूर से उसका, मोहम्मद अरबी से है आलम अरबी। अगर आलम अरब का वजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हुआ, बेशक तो उस पर कोई अरबों की ज़ावादारी नहीं हो सकती। पूरी दुनिया के मुसलमानों की ज़ावादारी उस पर है। दोस्तों, खुशी का मुकाम है कि जो ख्वाब इमाम खुमैनी, अल्लामा इकबाल, सैयद अबुल आला मौदूदी और बहुत सारे लोगों ने देखा था, पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा है कि वो खुश ख्वाब की ताबीर मेरे जिंदा हाथ से शायद ना निकले, लेकिन यहाँ मौजूद हाल में बहुत से लोग हैं जिनकी मौजूदगी में उस ख्वाब की ताबीर मुझे अफसोस है कि जो काम हमारी हुकूमत को करना चाहिए था, लंबे अरसे तक हमारी हुकूमत ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया और फलस्तीनियों के काज की हिमायत की। आज जो काम चीन ने किया है, वो काम भारत को करना चाहिए था, लेकिन अफसोस से कम से मालूम रह गए। दोस्तों, वक्त मेरा पूरा हो गया है जो दिया है इनाम साहब ने, तो अल्लामा इकबाल ही की एक शेर पर अपनी बात खत्म करूंगा। और ये बीच में 2 मिनट का टाइम और ले लेता हूं मैं, कि ये भी खुशी की बात है, इमाम खुमैनी और जिन बुजुर्गों के नाम मैंने लिया, अल्लामा इकबाल, सैयद अबुल आला मौदूदी, हसन बन्ना शहीद, इन लोगों के आने के बाद धीरे धीरे, और मैं उसमें डॉक्टर फरीदी और सैयद मोहम्मद जैदी को भी जोड़ता हूँ, जिन्होंने लखनऊ में कभी तरीन हमारी हुकूमत का जो फेल था, जिसकी एक तारीख बन गई थी, उसको हमेशा के लिए मिटा दिया और लखनऊ में कभी अपने सुनते किसी या सुनी फसा जैसी कोई बात आती हो सामने। पूरी दुनिया अल्लामा इकबाल के इस नजरिए को मान चुकी है, उन बुजुर्गों की बदौलत जिनका नाम मैंने लिया है, एक नसनासी खफी राज दिली होशियार बास, एक नसनासी खफी राज दिली होशियार बास, अरे गिरफ्तार है अबू बकर अली होशियार बास। दोस्तों, हमको सिर्फ एक बात तो पर इत्तेफाक सबका हो जाएगा, और है कि चाहे वो बरेली हो, देवबंदी हो, शिया हो, सुन्नी हो, हनफी हो, आबी हो, कोई भी मसलक के मानने वाले हो, लेकिन इस्लाम के बुनियादी जो जिनको जिन बुनियादों को तस्लीम करके आदमी मुसलमान बनता है, उनमें रत्ती भर कोई फर्क नहीं है। अभी चंद दिन पहले बहस हो रही थी 72 फिरके की, मैंने कहा कि मुझको तो कोई फिरका नजर नहीं आता, ज्यादा से ज्यादा आप शिया सुन्नी 2 फिरके कह सकते हैं, लेकिन अब वो भी नहीं कह सकते, आज से 10-20 साल पहले आप कह सकते थे, अब शिया सुन्नी भी 2 फिरके नहीं है। तो दोस्तों, वक्त बदल रहा है और इंशाअल्लाह इन बदले जलील ने जो कुदरत ने हमें अता किए थे, हमारी नस्ल को उन्होंने जो ख्वाब देखा था, पता नहीं क्यों मेरा दिल कहता है कि वो जमाना बदल रहा है, और तारीख भी है कि यहूदी कौम जब जब जमा हुई है फलस्तीन में, तब तब उसने इंसानियत के खिलाफ मुजालिम किए हैं और उतनी कड़ी सजा उसको मिली है, और कुरान में और उलमा हमारे मौजूद है, कुरान में भी जब हजरत इब्राहिम की दुआ अल्लाह ने कबूल की तो इस शर्त के साथ कबूल की थी कि तुम्हारी जो सारा से पैदा होने वाली नस्ल है
उसको हम ठीक बासलाहियत बनाएंगे, लेकिन ये इंसानियत पर बहुत जुल्म करेगी, और जब जुल्म करेगी तो उतनी कड़ी सजा भी उसको मिलेगी इंशाल्लाह। 75 साल हो गया इसराइल को बने, 74 साल और 25-30-40 साल की ज्यादा उसकी जिंदगी ज्यादा ज्यादा है, हो सकता है वो कम हो, इसलिए कि जब जब ये कौम वहाँ जमा हुई है इंसानियत के खिलाफ उसने साजिशें की हैं, इंसानियत को प्रताड़ित किया है और उतनी कड़ी सजा मिली है, चाहे रूमियों के हाथों पूरे यूरोप में इनको गुलाम बना के बेचने का वाक्य रहा हो, चाहे बख्त नसर के हाथों सबको बांध के इराक ले जाए जाने का वाक्य रहा हो, तीसरा भी वाक्य और फलस्तीन पर बैतुल मुकद्दस पर अभी कुछ 100 साल पहले सलीबियों ने कब्जा किया था। आप ये बात मान लीजिए कि किसी अरब ने सलीबियों को नहीं निकाला था, कुर्द सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उनका किला कुमा किया था, उसी तरह ये मेरी भविष्यवाणी है जो अल्लाह ताला शायद पूरी करे कि कोई गैर अरब ताकत ही इसराइल का खात्मा करेगी, और अल्लाह का जो फरमान है कि जब जब तुम जमा होगे और अपने दिमाग से इंसानियत को प्रताड़ित करोगे, अपने हाथ से प्रताड़ित करोगे, तो उतनी कड़ी सजा भी अल्लाह ताला तुमको देगा, वो सजा उनकी करीब है, कोई बहुत दूर नहीं है, हो सकता है मैं अपनी आंखों से न देख पाऊं, इसराइल को बनते हुए मैंने अपनी आंखों से देखा है, लेकिन उसको मिलते हुए मैं अपनी आंखों से शायद न देख पाऊं, लेकिन मुझे यकीन है कि इस हाल में बहुत सारे लोग मौजूद हैं जो इसराइल को मिटते हुए अपने हाथों से देखेंगे। एक वाक्य सुनाकर के खत्म करता हूँ अपनी बात, लेकिन वो चीज खत्म भी पुरानी हो रही है, अब नहीं कहना चाहिए लेकिन कह देता हूँ। 4-5 साल पहले मेरे खानदान का एक हिस्सा बैतुल मुकद्दस गया था, तो मेरी बहू बता रही थी कि एक अरब लड़की से बातचीत होने लगी, मैंने उसको जब अरब कहा तो उसने मुझसे कहा कि हम अपने घरों में सुनते हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के मुकाबले में भारत के मुसलमान ज्यादा अच्छे हैं, लेकिन आप मुझे गाली क्यों दे रही हैं? तो मेरी बहू ने कहा मैं हैरतज़दा आ गई, मैंने कोई ऐसी नाजिबा बात तो कही नहीं, तो उसने कहा कि भाई हमको अरब मत कहिए, हमको सिर्फ फलस्तीनी कहिए, ये मामूली बात मेरे समझ से नहीं है, इसको समझने की जरूरत है। उस लड़की ने कहा कि हमको अरब मत कहिए, हमको सिर्फ फलस्तीनी कहिए, अरबी हमारी जवान जरूर है, मोहम्मद रसूलुल्लाह पर ईमान हमारा जरूर है, लेकिन हम अरब नहीं, हम सिर्फ फलस्तीनी है। शुक्रिया। फिलिस्तीन के मजलूमों हम तुम्हारे साथ हैं, फिलिस्तीन के मजलूमों हम तुम्हारे साथ हैं, अमेरिका मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद, इजराइल मुर्दाबाद इजराइल मुर्दाबाद, अगर आप देखिए मुर्दाबाद अमेरिका मुर्दाबाद, एक से बढ़कर एक जमीन अमेरिका, ये वक्त बहुत कम है, और जनाब इलियास आज़मी साहब अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे, बहुत ही इंकलाबी शख्सियत हैं। आइए इसके बाद मैं गुजारिश गुजार हूँ जनाब मोहतरम मोहम्मद अदीफ साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ लाएं, अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। साबिक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जनाब मोहम्मद अदीफ साहब, आप हज़रात उनके इस्तकबाल में बाबा से बुलंद नारा लगाइए, नारा हैदरी। फिर गुजारिश करूंगा अपने मुकर्ररीन की खिदमत में, मोहतरम मुकर्ररीन की खिदमत में कि वो 5 से 7 मिनट में अपनी बात खत्म कर दें। बाबा दे बलन सलावत और शात फरमाएं। स्टेज पे बैठे हुए बहुत मौजूद हाजरीन हजरात, मैं तकरीर करने नहीं आया, वक्त भी नहीं है, मैं चंद वाकयात बयान करना चाहता हूँ। जब खुमैनी साहब की लड़ाई तो बहुत जमाने से थी, जिस वक्त दुनिया ने उनको जाना, वो 40 साल पहले मैं
दुबई में था। हजरत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह मक्का मौजमा से आए मेरे घर पे, एक दावत थी, उसमें फिलिस्तीनी भी थे, सीरियन, इराकी सभी थे। वहां एक सवाल पूछा गया, क्योंकि लोग कंफ्यूज थे मिडिल ईस्ट में, वहां लोग बादशाह के साथ परेशानी कर रहे हैं। मैंने इशारा किया कि हवा चल गई। से पूछा उन्होंने कि ये खोली साहब क्या है, तो उनका जुमला था कि मैं खाने काबा से अभी आ रहा हूँ। मैंने पर्दा पकड़ के अल्लाह से दुआ की, अल्लाह खुमैनी को इतनी कुव्वत दे, वक्त बने हो ये साबित हटे। उस वक्त मेरे जहन में ख्याल आया कि ये कौन बुजुर्ग है। जब बात में समझ में आया कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसा शख्स भेजा जिसने 1400 साल में दुनिया की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि दीन के नाम से इंकलाब आया, ये कारनामा खुमैनी साहब का था। खुमैनी साहब को यहाँ सिर्फ ईरान की इस्लाह के लिए नहीं आए थे, वो फिलिस्तीन के मजलूमों के लिए भी आए थे। वो दुनिया में जहां जहां जुल्म हुआ है उसके खिलाफ आवाज उठाने आए थे। एक वक्त वो भी मैंने देखा कि उनके पैरोकार ईरान की हुकूमत ने अकेले तनहा लड़ाई लड़ी यौम कुछ जो आज मनाया जा रहा है। एक वक्त ऐसा आया कि दुनिया छोड़ गई उनको, वो ममालिक जिनकी जिंदगी का मकसद तिजारत था, मजलूमों की आहें उनको सुनाई नहीं पड़ी, उनके साथ जो मजालिम हुए उनकी आंखों पे पर्दे पड़ गए कि दौलत कमाने का जुनून उन पर सवार हुआ। ईरान उस वक्त भी खड़ा रहा। तो मैं तो समझता हूं कि वो पूरा सिलसिला चला है, और मैं मुबारकबाद देता हूं हुकूमत ईरान को और इंतजामिया के उन लोगों को जो ये उस कुछ के यौम कुछ को मनाते हैं। इस बेहिसी में एक अकेली वो कौम थी। मैं इस चीजों पे बिलीव नहीं करता कि हम खूब तगड़े नारे लगाएं। असल चीज ये है कि फिक्र करें और सोच के साथ करें, और अल्लाह हमको इतनी कुव्वत दे कि हम हक को हक कह सकें और जालिम को जालिम कह सकें, और हम ये कह सकें कि ये गलत है, इसका एक सलूशन है। और वो एक इत्तेफाक और है, वो किस्सा मैं भी आपको सुनाना चाहता हूँ। चंद साल पहले मुझे तेहरान जाने का इत्तेफाक हुआ, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी जिसमें दुनिया के मुख्तलिफ लोग आए थे। सुबह के वक्त खामिनी साहब के घर पे सबको बुलाया गया, 40-50 लोग थे, मुख्तलिफ ममालिक थे। मैं भी एक किनारे बैठ गया, बड़ा सा हॉल था, कालीन बिछे थे किनारे किनारे। जब खामिनी साहब तशरीफ लाए तो एक आदमी आया, उसने कहा कि आपको बुला रहे हैं। मैं समझ नहीं पा रहा, मैं गया तो वो जानमाज पे बैठे थे, उसी के मजे में उन्होंने बिठा लिया और ये कहा कि हिंदुस्तान से हमारा बहुत पुराना रिश्ता है, और ये कहा कि जाओ यहाँ से हिंदुस्तान में समझाओ कि इत्तेहाद करें, शिया सुन्नी न करें, इत्तेहाद करें। वो पैगाम है जो हमको आपको मालूम होना चाहिए। अगर आपने इत्तेहाद नहीं किया तो फिर वहां कुछ नहीं बचेगा। जैसा कहा गया कि हर रमजान में जो मजालिम होते हैं उसके ऊपर कोई बोलने वाला नहीं होता, लेकिन अल्लाह कोई निजाम पैदा करता है। अब ताजिरों को भी शायद ये एहसास हुआ है कि अल्लाह के यहाँ जाना है। मैं इन अल्फाज के साथ मुंतज़मीन का मशकूर ममनून हूँ, और ये मैं चाहूँगा कि इतनी कुव्वत से हम लोग सिर्फ एक जुमे को नहीं बल्कि अपने लिखने की सलाहियत से, अपने बोलने की सलाहियत से, अपने अमल से इस बात पर कोशिश करें कि मजलूम का साथ देना है और फिलिस्तीनियों का साथ देना है, तो हम में कोई मसलक का मसला नहीं है। हमारा अब तक तहफ्फुज़
ईरान की उशिया हुकूमत ने किया है उन सुनियों के लिए जो रोज मारे जाते हैं, इसका ख्याल रखें आप, क्योंकि कोई शिया सुनी नहीं है जिसने एक अल्लाह, उसके कुरान और उसके रसूल को मान लिया, वो अल्लाह का नेक बंदा है। इस पे अमल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। शायद सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। हजरत मोहम्मद अदीब साहब अपने ख्याल का इजहार फरमा रहे थे। आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं इल्तिमास गुजार हूँ प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब की खिदमत में वो तशरीफ लाएं और अपने ख्याल का इजहार फरमाएं। प्रोफेसर, प्रेसिडेंट खुसरो फाउंडेशन हिंदुस्तान, आप हजरात एक बाबा बलंद सलावत शाह। قابل صد احترام صدر عالی قدر اسٹیج پر تشریف فرما صاحبان اعزاز، محترم خواتین حضرات، میں سب سے پہلے مبارکباد دیتا ہوں حضرت مولانا جلال حیدر صاحب کو جنہوں نے جو ہر سال اس بات کو یاد رکھتے ہیں کہ یوم القدس کو ہمیں رمضان کے آخری جمعے کو منانا چاہیے اور وہ اس کا اہتمام کرتے ہیں، ہم سب کو جمع کرتے ہیں، بھولا ہوا سبق یاد دلاتے ہیں اور وہ اپنا فرض بھی ادا کرتے ہیں اور ہم سب کی طرف سے اپنا فرض بھی ادا کرتے ہیں جو فلسطینیوں کے لیے ہمارے اوپر واجب ہے۔ صاحبو، میں فلسطین کے مسئلے کو مذہبی مسئلہ نہیں مانتا، بہت ایمانداری کی بات رکھتا ہوں۔ میرے نزدیک وہ انسانیت کا مسئلہ، وہ مسئلہ مسلمان کا نہیں، ہر انسان کا مسئلہ ہے، ہر اس انسان کا جو ظلم کے خلاف ہے، جو ناانصافی کے خلاف ہے، جو بربریت کے خلاف ہے، جو بہیمیت کے خلاف ہے، جو غاصبانہ قبضوں کے خلاف ہے، جو کہ لوگوں کو ان کے گھروں سے نکال دینے اور اپنے وطن میں بے وطن بنا دینے کے لیے لگے ہوئے ہیں، ان کے خلاف ہے، میں ان سب کا مسئلہ سمجھتا ہوں۔ اس لیے میں اس کو مسلمان کا مسئلہ بھی سمجھتا ہوں، اس کو ہندو کا مسئلہ بھی سمجھتا ہوں، اس کو سکھ کا مسئلہ بھی سمجھتا ہوں، اس کو عیسائی کا مسئلہ بھی سمجھتا ہوں۔ چونکہ بیت القدس جو ہے وہ بنیادی طور پہ ہم یہ نہیں بھولنا چاہیے، وہ تینوں مذاہب کی ایک متبرک کیا یادگار ہے، ہمیں اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہم نے کبھی فرق نہیں کیا ہے، کبھی بھید بھاؤ نہیں کیا ہے، ہم یہودیت کے خلاف نہیں ہیں، ہم سیبونیت کے خلاف، بے شک ہم بنیادی طور پہ اگر شکر گزار ہیں تو امام خمینی علیہ الرحمہ کے ہیں کہ جنہوں نے ایک ایسا مسئلہ جس پر کہ دنیا خاموش ہو چکی تھی، جسے بھولتی جا رہی تھی، انہوں نے کیا ہم یوم القدس قرار دے کے جمعۃ الوداع کو ایک طرح سے دنیا کے اندر فلسطینیوں کے لیے محبت کو، فلسطینیوں کے لیے تائید کو، فلسطینیوں کے لیے حمایت کو یقینی بنایا اور ایک تحریک بنا دیا، جس کے نتیجے میں ہم اور آپ آج یہاں جمع ہوئے۔ ہم بنیادی طور پہ یہ بات کہنا چاہتے ہیں اور یہ بات دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ نوم چومسکی جو ہے وہ یہودی ہے لیکن وہ اسرائیل کے خلاف ہے۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ لیلا خالد عیسائی تھی لیکن بنیادی طور پر فرق کیا میں اسرائیل کے خلاف تھی۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جب فلسطین کے لوگ جو تھے وہ پستول چھوڑ کر زیتون کی شاخ لے کر محبت کا پیغام دینے کے لیے آگے آئے تھے تو ان کا کیا حشر اسرائیل نے کیا ہے، دنیا کو ہی دیکھنا چاہیے۔ صاحبو، مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجئے کہ عالم اسلام کے بعض ملکوں نے جو جن کے لیے اسرائیل کینسر کی حیثیت رکھتا ہے، انہوں نے اسرائیل سے ہاتھ ملائے اور یہ کہہ کر ملائے کہ اس طرح سے اسرائیل کی تلخی جو ہے کم ہوگی اور اسرائیل جو ہے اس کا ظلم اور تعدی جو ہے وہ کم ہوگی، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کمی ہونے کے بجائے اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ظلم کو برداشت کر ظلم کرنے والا جتنا برا بڑا مجرم ہوتا ہے، اتنا ہی بڑا مجرم وہ بھی ہوتا ہے جو کہ اس کا ساتھ دینے والا۔ بے شک اس لیے ہمیں عالم اسلام سے یہ گزارش کرنی ہے، یہ اپیل کرنی ہے اور یہ کہنا ہے
कि वो बुनियादी तौर पर अपने रवैये पर नजरसानी करें। मुझे खुशी है कि तस्लीम रहमानी साहब ने यहाँ जो बातें कही वो बड़ी अहम थी, और उसमें एक बात जो अहम है वो ये है कि वो ममालिक जो इसराइल की मजम्मत तो करते हैं, जो इसराइल को बुरा भला तो कहते हैं, लेकिन जब वक्त आता है तो इसराइल के खिलाफ खड़े होने को तैयार नहीं होते। हमें बुनियादी तौर पे उनसे शिकायत है, और दुनिया को एक बात खूब समझ लेनी चाहिए, इस बात को मैं बार बार कहता हूँ और आज भी मुझे कहने की इजाजत दीजिए, दुनिया में कहीं अमन नहीं हो सकता जब तक के मशरक़े वुस्ता में अमन नहीं होगा, और मशरक़े वुस्ता में हम उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक के फलस्तीनियों को इंसाफ नहीं मिलेगा, और बैतुल मक़दस जो है उसको एक तरह से उसकी बाज़ियाबी को यकीनी नहीं बनाया जाएगा। और ऐसा मैं आपको बताता हूं, देर हो सकती है इंसाफ में लेकिन अंधेर नहीं होता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है कुरान करीम में और वो पूरा होकर रहेगा। और वो क्या है, वो ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्या मैं ये है इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतहु व रायतन नासे यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहमदि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु काना तव्वाबा। इंशाअल्लाह कामयाबी हमारे मुकद्दर है, देर लग सकती है लेकिन वो हमारे हिस्से में आके रहेगी, जुल्म को मिटना ही है और जुल्म मिट के ही रहेगा, हक को गालिब होना है, ये अल्लाह का फरमान है और अल्लाह का कुरान कभी गलत नहीं होता। प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहब अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे, और हमारे इस स्टेज पर कुंवर दानिश अली साहब भी तशरीफ ला चुके हैं, और आलमी शोहरत याफ्ता आलिम दीन मौलाना गज़नफर अब्बास तिबला तूसी साहब भी तशरीफ फरमा है। आइए हजरात इस सिलसिले को आगे बढ़ाया जाए, और मैं इंतहाई अदब व एहतराम के साथ गुजारिश गुजार हूँ जनाब सरदार दया सिंह साहब की खिदमत में वो तशरीफ लाएँ और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ। ऑल इंडिया पीस मिशन के प्रेसिडेंट सरदार दया सिंह जी तशरीफ ला रहे हैं, आप हजरात से दरख्वास्त है कि उनके इस्तकबाल में एक आहिस्ता से सलावात इरशाद फरमा दें। परसों भी लोग बैठे हैं, मैं ज्यादा समय ना लूं क्योंकि काफी बात हो गई। एक बात मुझे गुरु नानक के समझ में आई, जे जीव पद लथे जाए सब हराम जेता कि जो कौम में इज्जत से जी नहीं सकती उनसे तो अच्छा मौत ही अच्छी। मैं समझता हूँ कि आज जो बातें हमारे सामने आई, एक बात हम सबको समझ लेनी चाहिए, आज जिस हालात से फासीवाद उभर कर सामने आ रहा वो कहीं का भी, ये नहीं कि अकेला फिलिस्तीन का है, वो कहीं का भी हो, फासीवाद जिस फासीवाद की जड़ें आज हमारे सामने और हमारे सामने देखते हैं तो हमें दर्द होता है कि हम कहां जाएंगे, इंसानियत कहां जाएगी। एक बात गुरु नानक ने और कमाल की, मुसलमान कहावन मुश्किल हो गए तो मुसलमान कहा, मुसलमान कहना बहुत मुश्किल, कोई मुसलमान होगा तो वही कह सकता है कि वो मुसलमान है, मैं ईमान पर बैठा। तो ये बात गुरु नानक की कही, मैं आपके बीच में ज्यादा रहना बैठना बात नहीं करना चाहता, कुछ बातें ऐसी हैं कि आज जरूरत है हम सबको एक होने की। सवाल ये नहीं है, मुझे नहीं पता था कि मैं किस मंच पर जा रहा हूँ, अदीब जी ने पता नहीं क्यों वो मेरा नाम ले देते हैं और मैं आ जाता हूँ आपके बीच में। तो मेरा ये कहना है आज जरूरत है, मैंने देखा है बहुत समय, मैंने उस हालात को देखा है, सिख और मुस्लिम को किस ढंग से अलग किया जा रहा है, इतिहास के पन्ने जिस ढंग से पेश किए जा रहे हैं उससे कई बार दर्द होता है कि हमारे ऐसे पन्ने थे कभी, आज जैसे हमारे सामने आ रहे हैं हालात के मुगल पीरियड खत्म कर दिया जाए इतिहास के पन्नों से, तो मैंने पूछा फिर सिख इतिहास भी खत्म कर दिया जाए, मुगल सल्तनत के साथ पूरे का पूरा सिख इतिहास, अगर मुगल सल्तनत नहीं है तो सिख इतिहास भी कहीं नजर नहीं। गुरु नानक से लेकर औरंगजेब तक, अगर गुरु बाबर से लेकर औरंगजेब तक और गुरु नानक से लेकर गुरु गोविंद सिंह तक एक ही पीढ़ी है, एक ही रास्ता है, और वही है कि बाबर से औरंगजेब तक और गुरु नानक से गुरु गोविंद सिंह तक एक ही रास्ता है हमारा, क्या वो पीरियड खत्म कर दिया जाए? एक सवाल है हमारे सामने, आज जरूरत है हम सबको एक होने की। अभी एक मेरे मित्र ने बताया कि जब तक हम आपस में इकट्ठा नहीं होंगे
जब तक एक दूसरे से दूरियां रखेंगे तो हम नजदीक कैसे आएंगे। जरूरत है हम सबको एक होने की, नजदीकियां लाने की। आपको बहुत समय आपने लगाया है क्योंकि समापन की तरफ है, मैं आपको बहुत समय ना लूं। बस केवल एक ही अर्ज है कि आज हम सब आपके साथ खड़े हैं, हम फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। हम चाहते हैं कि हम सब, मैं पिछले एक मीटिंग में था, ईरान की तरफ से मीटिंग या ह्यूमैनिटेरियन पर की गई थी, मैं उस मीटिंग में भी आया था। मेरे सामने दर्द है कि आओ मिलकर एक होकर चलें, एक रास्ता, एक कदम कदम पर हम जब इकट्ठा होंगे तो देश ही नहीं पूरे संसार में एक नई रोशनी होगी। मैं समझता हूँ कि जो गुरु नानक ने आवाज़ उठाई वो आपके बीच की आवाज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ऑल इंडिया पीस मिशन के चेयरमैन सरदार दया सिंह जी अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। आइए नसर से थोड़ा नज्म की तरफ चलते हैं, जहां नसर के जरिए से और तकरीरों के जरिए से इनकलाब बर्पा किया जाता है, वहां नज्म के जरिए से भी हमासी शायरी होती है। कुंवर महेंद्र सिंह बेदी ने कहा था कि इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पर इजारा तो नहीं। और देखिए सरदार जी उन्हीं ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। आइए मैं इंतहाई अदब एहतराम के साथ गुजारिश गुजार हूँ, आलमी शोहरत याफ्ता शायर जनाब माजिद देवबंदी साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ लाएं और फिलिस्तीन के मजलूमों की खिदमत में मंजूम नजराना पेश करें। आप हजरात उनके इस्तकबाल में बावादे बुलंद सलावात इरशाद फरमाएं। जनाब माजिद देवबंदी साहब आपके रूबरू हैं। माजिद भाई ने हुक्म दिया है कि वक्त भी बता दें, तो मैंने कहा आप चार मिनट से कुछ ज्यादा पढ़ दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। हाँ, वो छह मिनट से कुछ कम भी कह सकते थे। शह नशीन पर तशरीफ फरमा अकाबरीन कराम उलमाए निजाम, सफ़े सामईन में मौजूद हर शख्स, उस मिसरे को मैंने गलत साबित किया है जो जर्रा जिस जगह है वही आफ्ताब है। जर्रा नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सब आफ्ताब व महताब है। जिस हवाले से आज की ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, उस हवाले से मैंने एक नज़्म कही है। मैं चार मिनट तो नहीं लूंगा, खैर कम से कम सात मिनट आपके दरमियान जाऊंगा, इसलिए कि सात से ज्यादा मिनट तो नाज़िम जलसा ले चुके। मुझे इजाजत दीजिए सिर्फ 30 सेकंड में दो बात, उसके बाद आपकी खिदमत। पहली बात यह है दोस्तों कि आज कॉन्स्टिट्यूशन डे है, 14 अप्रैल। अम्बेडकर जी ने फरमाया, हजार तलवारों से ज्यादा ताकत एक कलम में होती है, और ये कलम वही है जिसके लिए कहा गया नून वल कलमी उमाइस्तुरुन। एक बात। दूसरी बात, कॉन्स्टिट्यूशन डे पर आज की सेमिनार का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन वो है जो मेरे मोमिनीन कराम ने नारों के जरिए सहूनियों को और पूरी दुनिया को यह बताया कि आज भी फलस्तीन से मोहब्बत करने वाले, हुसैन से मोहब्बत करने वाले नफरत करने वालों से अलग है, मोहब्बत करने वालों से ज्यादा बड़े। ये प्रोग्राम पूरी दुनिया में लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। ये जो आपने नारे लगाए ये अल्हम्दुलिल्लाह जर्ब है सहूनियों पर नहीं बल्कि तमाम इस्लाम दुश्मनों पर। दुनिया के करोड़ों लोग इसको सुन रहे हैं। 20 सेकंड हुए, 10 सेकंड में एक बात और। फकीहुल उम्मत, आलम इस्लाम की अजीम तरीन शख्सियत, मुस्लिम फैसला बोर्ड के सदर आली वकार फकीहुल उम्मत हजरत मौलाना राबे हसनी नदवी रहमतुल्लाह अलैह आज हमारे दरमियान नहीं है। मैं उनको सलाम अकीदत पेश करता हूँ। उम्मत एक बड़े मुफक्किर से महरूम हो गई है, अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। 6 मिनट और है मेरे पास। एक मिनट में यह अर्ज करूं कि वैसे तो मैं कुछ ज्यादा नहीं जानता उर्दू
अली भाई तो नहीं जानता, लेकिन 45 साल हो गए, मौला का करम है, पूरी दुनिया में जाता हूँ। सन 80 के बाद ईरान कल्चर हाउस में एक तकरीब हुई थी आयतुल्ला खुमैनी अलैहि रहमा के हवाले से। मैंने वहां उनकी मनकबत पढ़ी थी, दो शेर पढ़ के मौजू पर आ रहा। बताइए आप उसे किस तरह सुनेंगे कि इस्लाम का आईना किरदार खुमैनी, मकसद कॉन्फ्रेंस क्योंकि बानी हुई, इस्लाम का आईना किरदार खुमैनी, इस्लाम है एक दायरा प्रकार, ये वो प्रकार है जो हम मैथ में इस्तेमाल करते हैं। इस्लाम का आईना किरदार खुमैनी, इस्लाम है एक दायरा प्रकार खुमैनी, दुनिया में कोई उसको छुपा ही नहीं सकता जिस कौम के हूं काफिला साला। आदाब। इस्लाम का आईना किरदार खुमैनी, इस्लाम है एक दायरा प्रकार खुमैनी, दुनिया में कोई उसको झुका ही नहीं सकता जिस कौम के हों काफिला सालार खुमैनी। माजिद, भाई सुनिए, माजिद ये जमाने के जलीलों को बता दो, नारा लगा था ना अमरीका और इसराइल, माजिद ये जमाने के जलीलों को बता दो, तलवार है तलवार है तलवार खुमैनी। इस्लाम का आईना है किरदार खुमैनी, इस्लाम है एक दायरा प्रकार खुमैनी, माजिद ये जमाने के जलीलों को बता दो, तलवार है तलवार है तलवार खुमैनी। बहुत शुक्रिया, मैं कुछ कतार पेश करना चाह रहा था लेकिन इंशाल्लाह वक्त का ख्याल रखूंगा, मैं नज्म को मुख्तसर कर दूंगा। हजरात एक जज्बा है, जरा सी तवज्जो चाहता हूं, बातें चंद मिनट अगर। एक जज्बा है कि ये मासूम बच्चे कंकरियों से मुकाबला क्यों करते हैं, लोग सोचते हैं। मौला ने मेरे दिल में बात डाली कि ये कंकरी वही कंकरी है जो अबाबील के जरिए अल्लाह ने भेजी, इंशाअल्लाह ताला इसी कंकरी से फतेह होगी। बच्चों में जज्बा क्या है, कहां से उन्हें जज्बा मिला, मैं पेश करता हूं मुलायदा फरमाए। ये मुजाहिद जो अक्सा के हैं उन्हें ये मुजाहिद जो अक्सा के हैं उन्हें फन बताऊं कहां से आया है। मुलायदा फरमाए, ये मुजाहिद जो अक्सा के हैं उन्हें फन बताऊं कहां से आया है, जान देकर बचाओ दीन अपना करबला ने हमें सिखाया है। आदाब, ये आदाब, ये मुजाहिद जो अक्सा के हैं उन्हें फन बताऊं कहां से आया है, आदाब, जान देकर बचाओ दीन अपना करबला ने हमें सिखाया है। आखिर के चार मिसरे के तू बड़ा ही करीम है मौला, कौमे गमगीन की हिफाजत कर, जंग इस्लाम दुश्मनों से है तू फलस्तीन की हिफाजत। सुभान अल्लाह। आदाब, तू बड़ा ही करीम है मौला, कौम गमगीन की हिफाजत कर, जंग इस्लाम दुश्मनों से है तू फलस्तीन की हिफाजत कर। बहुत शुक्रिया, बड़ी नायक। ए अर्ज़े फलस्तीन, ए अर्ज़े फलस्तीन, ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान मुबारक, ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान है तेरी हिफाजत, मेरा मकसद मेरा ईमान। अर्ज़े फलस्तीन, अर्ज़े फलस्तीन। जज़ाकअल्लाह, बहुत खूबसूरत, अल्लाह ने मुझे इतने अलीम और दानिश के दरमियान मौका दिया। अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान है तेरी हिफाजत, मेरा मकसद मेरा ईमान। मलाज़ फरमाए, बच्चों जरा सी तवज्जो चाहता,
आका ने नमाज आके पढ़ाई है जहां पर, उम्मत को नई राह दिखाई है जहां पर, और फतह की खुशखबरी सुनाई है जहां पर। जरा सी मोहब्बत चाहता हूँ, दांत नहीं धुआ चाहता हूँ। आका ने नमाज आके पढ़ाई है जहां पर, उम्मत को नई राह दिखाई है जहां पर, और फतह की खुशखबरी सुनाई है जहां पर। यूं मस्जिदे अक्सा की बनी एक नई पहचान है, अर्ज फलस्तीन मेरी जान दी कुर्बान। आधा पढ़ी ना, बहुत शुक्रिया। यूं मस्जिदे अक्सा की बनी एक नई पहचान, अर्ज फलस्तीन मेरी जान दी कुर्बान। पेश करता हूं समाज को मैं। बूढ़े हो जवान हो के हो मासूम फरिश्ते, सुभान अल्लाह तो कह दीजिए, घबराते हैं इन सब से ये सहूनी दरिंदे। अल्लाह माहौल बनाइए। अभी कल की एक वीडियो हम देख रहे थे, जरा सी मासूम फरिश्ता, जरा सी बच्ची, और एक अपनी बैग से उसकी खबर ले रही है जो अपने को बहादुर समझता है। ये लोग होते हैं मुजाहिदी। मुलाहिदा फरमाए, बूढ़े हो जहां जवां हो के हो मासूम फरिश्ते, घबराते हैं इन सब से ये सहूनी दरिंदे। सुने माए बेटियां बेटियां, इस्लाम की माँओं ने दिखाए हैं वो जज्बे, इस्लाम की माँओं ने दिखाए हैं वो जज्बे, होते शहीद और बढ़ाते हैं तेरी शान है, अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान दी कुर्बान। पढ़ी ना, होते हैं शहीद और बढ़ाते हैं तेरी शान, ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। आदाब सलाम पेश करता हूँ। एक तालिबे इल्म है, कोशिश करता है, शायरी तो नहीं करता कि दाद मांगू, लेकिन दुआ हासिल करने का हक मेरा है। अकाबरीन तशरीफ फरमा, ये पूरी दुनिया के नुमाइंदे हैं जो हमारी सरपरस्ती फरमा रहे हैं। सब नाम के इस्लामी मुमालिक तो हैं खामोश, आप भी साथ। और एक काफिये पर दाद चाहता हूँ। सब नाम के इस्लामी मुमालिक तो हैं खामोश, बंदा के किए रहते हैं जैसे के हों खरगोश। फरमाए, सब नाम और हम काफिये पर आपकी दुआ चाहता हूँ। सब नाम के इस्लामी मुमालिक तो हैं खामोश, बंदा के किए रहते हैं जैसे के वो खरगोश, कुर्बानी साहबा की ये कर बैठे फरामोश। अब तीसरे पर दाद चाहता हूँ। कुर्बानी साहबा की ये कर बैठे हैं खामोश, सब चुप है मगर बोलता है तन्हाए की रान है, अर्ज़े फलस्तीन। अर्ज़े फलस्तीन अदब फलस्तीन फलस्तीन।
आदाब। सब नाम के इस्लामी ममालिक तो हैं खामोश। बन आदाब। बंदा के किए रहते हैं जैसे के हो खरगोश। कुर्बानी साहबा की ये कर बैठे फरामोश। सब चुप है मगर बोलता है तन्हाए की रान। ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। बस तवज्जो चाहता हूँ, सलामत सलाम पेश करता हूँ आपको। मुलायदा फरमाए बलबा का भाई, समाज फरमाए पेश करता हूँ। ये ऑल इंडिया शिया काउंसिल और कई तंजीमों की जानिब से ये आज की कॉन्फ्रेंस मुनक़िद है अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो इन तंजीमों के नाम है लेकिन सब इनके साथ है। मैं इंटरनेशनल सूफी मिशन का बानी चेयरमैन आपके साथ हूँ और हमेशा रहूंगा। बात ये कहना है कि ये इंटरनेशनल सूफी मिशन भी आपके साथ है, सब आपके साथ है। जहाँ हक की बात होती है वहां ही सब लोग साथ हुआ करते हैं। बच्चों के बड़ों के लहू बहते हैं वहां पर। समाज हमारे मंजर कैसे, बच्चों के बड़ों के लहू बहते हैं वहां पर। हर जुल्म सितम हंस के वो सहते हैं वहां पर। जाबाज मुजाहिद हैं जो रहते हैं वहां पर। ऐ काश हमारा भी उन्हीं जैसा हो ईमान। है अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान। बच्चों के बड़ों के लहू बहते हैं वहां पर। हर जुल्म सितम हंस के वो सहते हैं वहां पर। जाबाज मुजाहिद हैं जो रहते हैं वहां पर। ऐ काश हमारा भी उन्हीं जैसा हो ईमान। ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। नज़्म के आखिरी हिस्से में आ गया हूं। मलाइका फरमाए आए हाय। अल्लाह के महबूब की पाकीज़ा नजर का। दुआया है दो। अल्लाह के महबूब की पाकीज़ा नजर का। सदका अबू तालिब का और प्यासों के हुनर का। अल्लाह के महबूब के प्यासों की नजर का। सदका अबू तालिब का और प्यासों के हुनर का। है वास्ता अय्यूबी का हैदर के जिगर का। है वास्ता अदा जदा है वास्ता अय्यूबी का हैदर के जिगर का। मजलूमों की इमदाद को साथ आए मुसलमान। ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। जज़ाकल्लाह। ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। आखिरी बंद आपसे इस गुनहगार की, सबसे ज्यादा गुनहगार हूं जितने यहां मोमिनीन मौजूद हैं, आमीन कहने की गुजारिश है। मुलाहिज़ा फरमाए ऐ रब्बे करीम अभी से आजाद करा दे। सब लोगों ने आमीन नहीं। ऐ रब्बे करीम अभी से आजाद करा दे। जालिम की तबाही हमें आंखों से दिखा दे। उस सहन में हम सबको नमाजें भी पढ़ा दे। सलामत रहे आप। उस आदा बहुत शुक्रिया। ऐ रब्बे करीम अब इसे आजाद करा दे। जालिम की तबाही हमें आंखों से दिखा दे। उस सहन में हम सबको नमाजें भी पढ़ा दे। मिस्रे पर बाबा से बोला दामी। उस सहन में हम सबको नमाजें भी पढ़ा दे। अक्सा में
पढ़े हम बुलंद आवाज में कुरान, ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अक्सा में जज़ाक अल्लाह, अल्लाह इस मासूम मुजाहिद को सलामत रखे। अक्सा में पढ़े हम बुलंद आवाज में कुरान, ए अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। आखिर का मैं अपनी जगह ले रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएं। दुनिया में जो मोमिन है कदम आगे बढ़ाएं। कॉन्फ्रेंस का मैसेज। दुनिया में जो मोमिन है कदम आगे बढ़ाएं, ये क़िबलाए अव्वल है जमाने को बताएं। अल्लाह से दुआओं के लिए हाथ उठाएं, अल्लाह से दुआओं के लिए हाथ उठाएं। माजिद वो यकीनन सुनेगा, प्यारा है रहमान, है अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। अदब। ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान, ऐ तेरी हिफाजत मेरा मकसद मेरा ईमान, ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान, ऐ अर्ज़े फलस्तीन मेरी जान भी कुर्बान। माजिद देवबंदी साहब की शनाख्त जो थी उस वही काम वो कर रहे थे, और अब दामन वक्त में गुंजाइश बहुत कम है। मैं डॉक्टर कासिम रसूल इलियास साहब की खिदमत में गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं। ऑल इंडिया मुस्लिम फतना बोर्ड के एग्जीक्यूटिव मेंबर जनाब कासिम रसूल इलियास साहब। और उससे पहले मैं ऑल इंडिया शिया काउंसिल अलफुस कमेटी और अलबैत काउंसिल ऑफ इंडिया की तरफ से हजरत मौलाना राबे हसन नदवी साहब के सानेह इर्तिहाल की ताजियत तमाम उम्मत मुस्लिमा की खिदमत में पेश करता हूँ। और चार मिसरे कह के मैं कासिम रसूल साहब को आवाज़ देता हूँ कि जब भी उठे मुखालिफीन अमल राह में गुल मचा के बैठ गए, इल्म की शमा तो बुझा न सके, अपना दामन जला के बैठ गए। कासिम रसूल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम रसूल अमीन वाला अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। स्टेज पे तशरीफ फरमा का बैंड मिलक बुजुर्ग और भाइयों और बहन, काफ़ी अरसे से आप मुख्तलिफ हजरात की तकरीरें और मंजूम नजराना पेश सुन रहे थे। चंद बातें बहुत इख्तसार से मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि ये आज का दिन यौम नुक्स का दिन जो है ये अल्लामा खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह की कोशिश कर दी जाए कि आज पूरी दुनिया में हम कम से कम फलस्तीन के मसले पर इज्जा होकर उनके साथ इजहार यकजहती करते हैं। ये एक बहुत बड़ा कारनामा है और मैं उसके लिए यहाँ के मुलजमीन को भी मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने पाबंदी से इस बात का एहतमाम करते हैं हर साल रमजान के आखिरी दिन। रमजान की मुनासिबत से चंद ऐसी बातें हमारे सामने भी हैं। मिसाल के तौर पे आप जानते हैं कि 17 रमजान वो दिन है जिस दिन इस्लाम को पहली फतह हासिल हुई थी उधर के मैदान, जहां एक तरफ 313 मुजाहिदीन थे और उनके मुकाबले में अंबोहे कसीर था 1000 और शिकस्त पा गए। फिर यही रमजान का महीना है जिसमें हमें फतह मक्का। ये इस्लामी तारीख ये बताती है कि वसाइल की कोई हैसियत नहीं, तादाद की कोई हैसियत नहीं, जिसके पीछे अल्लाह का इज्जत हो, अल्लाह की ताईद हो, वो हमेशा फतह हासिल। कुरान मजीद में कहा गया कमिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बेइज़्ज़ती। अक्सर बेशतर ऐसा हुआ है कि चंद लोगों ने ज्यादा लोगों पर फतह हासिल की है अल्लाह के इज्जत से। ये तारीख हमने देखी है बदर में, ये तारीख देखी हमने तबूक में, ये तारीख देखी हमने उस वक्त जब स्पेन के साहिल पर चंद मुट्ठी भर लोग किश्ती से उतरे थे और उन्होंने पहला काम ये किया था कि कुश्ती को जला दिया था। दो ही रास्ते बाकी रखे थे, या तो हम फाते कैसे इसमें दाखिल होंगे या हम शहीद हो जाएंगे, दोनों ऐसे से हम कामयाब हो। इसका इंसानी तारीख ने बताया कि 750 साल तक के स्पेन को संभालना पड़ा।
ये वाकयात सिर्फ पिछली सदी में या पिछले दौर में वकूफ गुजर नहीं हुए, हमारे आंखों के सामने हमने इस दौर में भी जब जदीद टेक्नोलॉजी है, मिसाइल है, तोपे हैं, एटमी ताकतें हैं, उसके मुकाबले में पहली कामयाबी अमेरिका और यूरोप के तमाम ममालिक पहली कामयाबी मिली इस्लामी इनकलाब की, जो हजरत अल्लामा खुमैनी की क़यादत में ईरान में आया था 1979 में। फिर हमने देखा कि आज दुनिया में दो सुपर पावर हुकूमत चल रही थी, एक तरफ यूएसएसआर और दूसरी तरफ अमेरिका था। लेकिन फिर इंसानी तारीख ने वो मुजजा दिखाया कि एक सुपर पावर जिसका तूती बोलता था, और हम जानते हैं कि जब खुमैनी साहब के जरिए जो इंकलाब आया था तो उस वक्त ये नारा बड़ा उससे बुलंद होता था, मर्द पर अमेरिका, मर्द पर इसराइल, मर्द पर शोरबी। और वो मर्द बशोरी अफगानिस्तान के मुजाहिदीन ने, उन लोगों ने जिनके पास ना हथियार थे, ना जदीद असलहा था, ना फौजी कुव्वत थी, उन्होंने 1989 में इस तरह से उस वक्त के एक बड़े प्रभाव को शिकस्त साज दी कि उस वक्त के परखत छोड़ो, यूएसएसआर का नाम खत्म हो गया सोवियत यूनियन का, और उसके बाद एक पोलर हुकूमत कायम हुई, यानी अब सिर्फ अमेरिका था। जब ईरान के तसी बात कही जाती थी कि शैतान बुजुर्ग अमेरिका, तो लोग सोचते थे कि शैतान बुजुर्ग क्यों कहा जाए, भाई दो शैतान बुजुर्ग थे, एक यूएसएसआर एक अमेरिका, लेकिन एक शैतान बुजुर्ग का परखत चिड़ गए और दूसरा शैतान बुजुर्ग बाकी रहा। लेकिन फिर ये बता रहे हैं कि वक्त आएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत जल्द कि फिलिस्तीन के ये जियाले लोग वो कुरान जीत की उस आयत की तशरीह फिर से फरमाएंगे, कम मिन फियतिन क़लीलतिन ग़लबत फियतन कसीरतन बिज़्निल्लाह। अब एक आखिरी शिकस्त अमेरिका को और इसराइल को मिलनी है, वो फलस्तीनियों के हाथों मिलेगी और हम सब की हिमायत और सब साथ में। यही कल रात का अपराध खत्म करता हूँ, शुक्रिया। कासिम रसूल इलियास साहब अपने ख्याल का इजहार फरमा रहे थे। आइए सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं इंतहाई अदब एहतराम से गुजारिश गुजार हूँ, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जनाब कुंवर दानिश अली साहब की खिदमत में वो तशरीफ लाएं, अपने ख्याल का इजहार फरमाएं। हजरात, ये अमरोहा से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, जहाँ की जमीन की खासियत यह है कि जहर उगलने वाला बिच्छू में आपके सामने जहर आपके साथ आपकी आवाज में आवाज मिला करके जो इस दुनिया की आंखों पर पर्दा पड़ा हुआ है, जो फिलिस्तीनियों के साथ जुल्म और ज्यादती हो रही है, उसके खिलाफ आवाज बुलंद करने के लिए मैं आपके साथ खड़ा हूं। मैं उस मुल्क से आता हूं, मैं उस मुल्क का पार्लियामेंटेरियन हूं जिस मुल्क के फादर ऑफ नेशन महात्मा गांधी ने कहा था कि जैसे हिंदुस्तानियों का हिंदुस्तान है, भारतीयों का भारत है, इंग्लिश का इंग्लैंड है, फ्रेंच का फ्रांस है, ऐसे ही फिलिस्तीनियों का फिलिस्तीन है। मैं हिंदुस्तान के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के उस कॉल को अपनी हुकूमत से और इस मुल्क की उस मोड से बाहर निकलना पड़ेगा कि हम नारा तो लगाए एकता का, लेकिन उसी एकता के मन से हम किसी को कंडम भी करें। मैं उसका पार्ट नहीं बनना चाहता, क्योंकि एक जैसी यूनिटी तभी होगी जब हम सब लोग मजलूमों पर जो जुल्म हो रहा है उनके साथ खड़े। और मैं एक जिम्मेदार पार्लियामेंटेरियन होने के नाते मैं आपको यकीन दिलाता हूं, मैं मुबारकबाद पेश करता हूं उस ऑर्गेनाइजेशन को जो हर साल रमजान के आखिरी जुमे को ये प्रोग्राम यहां करती है। और ये इतना आसान नहीं है, ये जो लोग आप देख रहे हैं आज के दौर में दिल्ली के अंदर इतने लोगों को रमजान के वक्त इकट्ठा करना कोई आसान काम नहीं है। मैं मुबारकबाद देता हूं
इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर्स को, और एक बार फिर यही कह करके अपनी बात खत्म करूंगा कि माजी देवबंदी साहब ने बहुत अच्छे नज़म पढ़ी, और क्योंकि उन्होंने कहा कि ये इंटरनेशनल लेवल पर लाइव हो रहा है तो मैं उसको थोड़ा सा करेक्ट कर दूं। उन्होंने कहा कि आज 14 अप्रैल है और कॉन्स्टिट्यूशन डे है। नहीं, आज कॉन्स्टिट्यूशन डे नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन डे हमारा 26 नवंबर को होता है बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वॉज इम्प्लीमेंटेड ऑन 26th ऑफ नवंबर 1949 एंड रिपब्लिक डे इज सेलिब्रेटेड ऑन 26th जनवरी। आज अम्बेडकर जयंती है, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिन्होंने इस देश को संविधान दिया, जो इस देश के संविधान के निर्माता के ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, आज उनकी जयंती है। मैं इस मौके पर, क्योंकि हम ये मानते हैं कि ये मुल्क कानून से चलता है, कानून का राज यहां होना चाहिए, ऐसे ही अधिकार हम फिलिस्तीनियों को दिलाना चाहते हैं कि उनका वो मुल्क है, उनको आजादी मिलनी चाहिए, उनका हक उनको मिलना चाहिए। हिंदुस्तान के 140 करोड़ लोग महात्मा गांधी की उस कॉल पर आज भी कायम है कि फिर हम लोग फिलिस्तीनियों की आजादी के साथ, फिलिस्तीन के साथ सॉलिडेरिटी में हमेशा खड़े रहे और खड़े रहेंगे। इन्हीं अल्फाजों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। कुंवर दानिश अली साहब बड़े जज्बाती अंदाज से अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। आइए, इस सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं इंतहाई अदब एहतराम के साथ गुजारिश गुजार हूँ जमात इस्लामी हिंद के वाइस प्रेसिडेंट जनाब इंजीनियर मोहम्मद सलीम साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। जनाब इंजीनियर मोहम्मद सलीम साहब। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन इला यौमिद्दीन। क़ाला अल्लाहु तबारक व तआला फिल क़ुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين صدق الله العلي العظيم। حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے। दुरूद सलाम तमाम अंबियाए कराम पर, खुसूसन आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज की इस बावकार कॉन्फ्रेंस के सदर डायस पर और डायस के सामने बैठे हुए इस हाल में मेरे बहुत ही मोअज्ज़ज़ मोहतरम, क्योंकि यही वो जगह है जो क़िबला अव्वल है, जिसकी तरफ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपसे पहले अंबिया इकराम रुक करके अपनी इबादत करते थे। वो क़िबला अव्वल आज आजाद नहीं है। कुरान करीम की जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, उसमें ये बात फरमाई गई कि बेशक जालिम लोग एक दूसरे के साथी और मददगार हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला मुत्तकियों का वली और कारसाज है। इस पर हमें यकीन और पूरा ईमान है कि इंशाअल्लाह ताला कुरान की उस आयत की रोशनी में वकुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आ गया और बातिल मिटने वाला है। बातिल तो है ही मिटने के लिए। मोहतरम हाजरीन, सारी दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों से आज किस कॉन्फ्रेंस के जरिए हम कहना चाहते हैं, पूरी दुनिया के वो ममालिक जो खुलकर इस
फलस्तीन के हक में आवाज नहीं उठाते और इसराइल की हिमायत में खड़े हैं, उनको चाहिए कि वहां को इंसाफ की आवाज उठाए और फलस्तीनियों के साथ खड़े हों। इस मौके पर जो आलमी इदारे हैं वो भी सही माने में अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे। फलस्तीनियों को उनका हक दिलाने के बजाय वो आलमी इदारे आज उस जुल्म और नाइंसाफी का साथ दे रहे हैं। इस मौके पर तमाम दुनिया की मुस्लिम हुकूमतों और दुनिया के मुसलमानों से हमारी गुजारिश है कि वो इस मसले पर खुलकर इंसाफ का साथ दें और फिलिस्तीनियों को उनका आजाद मुल्क दिलाने में अपनी जिम्मेदारियों को अदा करें। इस मौके पर हम अपने मुल्क भारत की आवाम और भारत के इंसाफ पसंद लोगों, जिसमें बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो फिलिस्तीनियों को उनका जायज हक दिलाने के लिए आवाज उठाती रहती है। हमारे स्टेज पर भी अभी आपने देखा सरदार दया सिंह जी ने अपनी बात रखी, ऐसे लाखों लोग इस मुल्क में मौजूद हैं। हम उनसे भी गुजारिश करते हैं कि इस आवाज को बुलंद करें। हमारे मुल्क की हुकूमत, जिसकी शुरू से ये पॉलिसी रही है कि वो फिलिस्तीनियों के साथ खड़ी हो, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि आज हमारे मुल्क में इसराइली और यहूदी असरात बढ़ते जा रहे हैं। हमारी हुकूमत उनको उनसे मशवरा करती है, उनके मशवरों पर हमारी हुकूमत की पॉलिसियां बनती हैं। लिहाजा फिलिस्तीन के बारे में हमारी हुकूमत की पॉलिसी आहिस्ता आहिस्ता बहुत कमजोर होती जा रही है। हम हमारी हुकूमत को भी याद दिलाना चाहते हैं कि वो अपने उस असल मौकफ, जो इंसाफ का मौकफ है कि फिलिस्तीनियों को उनका मुल्क और उनकी आजादी मिलनी चाहिए, अपने उस मौकफ पर कायम रहें। हम भारत के मुसलमान अपनी जिम्मेदारी अदा करें और इस मुल्क में इत्तेहाद और इत्तफाक के साथ फिलिस्तीन के लिए जिस तरह हम आवाज उठा रहे हैं वो आवाज उठाते रहें, लेकिन हम इस मुल्क में हर मजलूम और हर वो शख्स जिस पर जुल्म हो रहा है, जिसकी बड़ी तादाद इस मुल्क में मौजूद है, हमारे ईमान का एक तकाजा है कि हम उन मजलूमों का साथ दें, उन मजलूमों को उनका हक दिलाने की इस मुल्क में भी कोशिश करें। ये हमारे ईमान का तकाजा है। आखिर में मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं और आप हजरात को ये उम्मीद दिलाता हूं कि अल्लाह की जात से हमें उम्मीद रखनी चाहिए और हमें पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह कि जो लोग मौत से डरते नहीं है और जो अल्लाह की राह में अपनी जान कुर्बान करने और शहादत पाने को अपनी उनकी तमन्ना रहती है, एक मोमिन की तमन्ना होती है शहादत, बेशक ऐसी कौम को, ऐसे लोगों को कोई झुका नहीं सकता। और आखिरकार इंशाअल्लाह ताला, जैसा कि मैंने अर्ज किया, वकुल जाल हक वजाकल बातिल इन्नल बातिला काना जहूका, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला फलस्तीनी भाइयों को, बहनों को, बच्चों को जल्द उनका हक दिलाए और अल्लाह तबारक व ताला उनकी कुर्बानियों को, उनकी हिजरतों को कबूल फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला हम सबको भी इस सिलसिले में जो कुछ मुमकिन है यहाँ उसकी कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए। एक मरतबा फिर मुंतजमीन का शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बात खत्म करता हूँ। وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام دعا کر رہی ہے بس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل Hello!